إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك ما دون ذلك لمن يشاء. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الشرك لظلم عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض. صدق الله مولانا العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. غوث اعظم بمن بے سر و سامہ مدد، قبلہ دی مدد، کعبہ و امام مدد. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. باواز بلند درود پاک نذرانہ صلی اللہ علی النبی امی و علی و اصحابہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. میرے دوستو بزرگوں، اگر آپ کے میسج ہوتے رہیں گے تو مجھے لگے گا کہ آپ سب لوگ ان ہیں. جزاک اللہ. کنٹینیوس میسج کا کچھ نہ کچھ دیتے رہیے، اگر اللہ کا نام لکھ دیں تو بھی بہت بڑی بات ہے، آپ کو جو ہے نا 3000 نیکیوں کا ثواب تو دینن دیر ہی ملے گا انشاءاللہ. باقی اللہ بغیر حساب ہے، 3000 نہیں 3,00,000 3,00,000,000 بھی دے سکتا ہے جو خلوص سے لکھا جائے. تو کوئی بھی ایک ایسا سبحان اللہ یا اللہ کا نام میری بابا پہ نہیں، نعوذ باللہ، اپنی اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ کی حضور اس کی صفات بیان کر رہا ہوں، اس نیت کو کرتے ہوئے آپ لکھیں تاکہ یہ بھی معلوم ہو کہ بلکس جو ہے نا چل رہا ہے، آپ جو ہیں جاگ رہے ہیں، آپ کا وجدان جاگ رہا ہے، آپ کا شعور اللہ شعور دونوں جاگ رہے ہیں، آپ کے روح قلب کے ساتھ باطن اور ظاہر دونوں جاگ رہے ہیں اور متوجہ ہیں اس ہمارے ایک سے ایک گھنٹے کے اندر انشاءاللہ جو بھی حاصل کرنا چاہیں. آئیے قرآن مجید فرقان حمید کی آیت کریمہ میں نے تلاوت کی، پہلی آیت جس کا لفظی ترجمہ کنز الایمان شریف، بے شک اللہ رب العزت مشرک کو ہرگز نہیں بخشے گا، مشرک کے سوا جس کو چاہے گا بخش دے گا. ان الشرک لظلم عظیم، کہ بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے. بدیع السماوات والارض، اللہ تعالیٰ زمینوں اور آسمانوں کو نئے طریقے سے ایجاد کرنے والا ہے. یہ 3 آیت کریمہ مختصر طور پہ میں نے قرآن مجید فرقان حمید سے آپ کے سامنے پیش کی. پہلی آیت کریمہ اس بات کو واضح کر رہی ہے کہ شرک ایک بہت بڑا گناہ ہے اور اس کا ارتکاب کرنے والے بارگاہ خداوندی میں، اللہ کی بارگاہ اقدس میں جل شانہ کی بخشش کی امید تک نہ رکھیں. اور شرک اتنا بڑا ظلم ہے کہ آگے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اشارہ فرمایا کہ بے شک شرک بہت بڑا ظلم ہے. تو اس تمام طور حقیقت کے باوجود ہم یہ سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ پہلے ہم سمجھیں شرک کسے کہتے ہیں. آج کل آپ نے ہر ایک جاہل مفتی عالم، میں تو جاہل ہی کہوں گا، مسلمانوں پر شرک کے فتوے لگاتے نظر آتے ہیں. ذرا سی بات شرک، جھک گئے شرک، کھڑے ہو کے سلام پڑا مشرک، کھانا کھا لیا کسی میلاد کے بعد تو شرک، کھانا رکھ کر دعا مانگ لی شرک، کھانا آگے رکھا شرک، کھانا پیچھے رکھا دعا مانگی تب شرک، ہاتھ اٹھا کر دعا مانگی شرک، اللہ اکبر، نماز کے بعد کلمہ طیبہ کا ورد کیا، یہ تو مشرک، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. یہ بدعت اور شرک کے لا تعداد یہ جملے آپ سنتے رہتے ہیں اور اس سے بہت سارا کنفیوژن جو عام الناس میں موجود ہے. تو مقصد یہ ہے کہ اگر مسلمان کوئی اچھا کام کر بھی لیں تو ان جاہلوں کو آپ دیکھیں گے کہ شرک کا حیضہ ہو جاتا ہے. جیسے میں نے مثالیں دیں کہ میلاد شریف کر لیں، قرآن خوانی کر لیں، کسی کا عیسیٰ علیہ ثواب کی محفل کر لیں، درود پاک پڑھ لیں، صلاۃ السلام وغیرہ وغیرہ، بہت ساری چیزیں. اور مسلمان کوئی نیکی بھی کریں نا تو انہیں پھر بھی یہ حیضہ ہو جاتا ہے شرک کا.
لہٰذا ضروری ہے کہ قرآن و سنت کی روشنی میں ہم دیکھیں اس کا مفہوم، تاکہ کچھ ہمیں ہمارے دلوں میں پیدا شدہ شکوک و شبہات کو اللہ تعالیٰ دور کرے، اس کا ازالہ بھی ہو۔ شرک کے معنی ہم دیکھتے ہیں، شرک کے لغوی معنی ہیں حصہ اور ساجا، پنجابی میں ہم کہیں گے ساجا، اور اردو میں کہتے ہیں حصہ، اس کو حصے دار بنانا، ایکویلٹی۔ یہ مصباح اللغوت کے لغات کے اندر یہ موجود ہے اس کا ترجمہ۔ اور جیسے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد ہے کہ ام لہم یشرکون فی السماوات، کیا ان بتوں کو آسمان کی پیدائش میں کوئی حصہ ہے؟ اللہ فرما رہا ہے سورہ احقاف میں کہ ان بتوں کا آسمان کی پیدائش میں کوئی حصہ ہے جو تم شریک ٹھہرا رہے ہو؟ لیکن دور اسلام میں شریعت میں شرک کے معنی یہ ہیں کہ اللہ کے سوا کسی دوسرے کی واجب الوجود اور مستحق عبادت سمجھ کر پرستش کی جائے، اسے خدا کے برابر تصور کیا جائے، جس طرح مشرکین عرب جو کرتے تھے، اسی گمراہی میں مبتلا تھے۔ چنانچہ وہ خود کہتے تھے کہ تاللہ ان کنا لفی ضلال مبین اذ نسوکم برب العالمین، یعنی خدا کی قسم ہم تو خلی گمراہی میں تھے کہ تم بتوں کو رب العالمین کے برابر ٹھہراتے ہو۔ وہ مشرکین عرب بتوں کی عبادت بھی کیا کرتے تھے۔ چنانچہ قرآن کریم میں ان کا اقرار بھی لفظوں میں ہے کہ ما نعبدہم سورہ زمر میں ہے، ما نعبدہم الا لیقرب اللہ الی اللہ زلفا، یا جزاک اللہ، ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، زمر کی آیت ہے میرے خیال 33 یا 23، کہ ہم ان بتوں کو عبادت اس لیے کرتے ہیں کہ ہم اللہ کو قریب کر دیں گے، ہم کو اللہ کے قریب کر دیں گے۔ کون؟ یہ بت، ہم اس لیے عبادت کرتے ہیں بتوں کی۔ ثابت ہوا کہ شرک اس وقت ثابت ہوتا ہے جب کسی کو الہ سمجھ کر اس کی عبادت کی جائے یا اسے رب کے برابر تصور کیا جائے، لیکن اہل سنت والجماعت بریلوی مسلک ان دونوں باتوں میں سے کسی کے بھی قائل نہیں، نہ وہ کسی نبی ولی کو خدا کے برابر سمجھتے ہیں۔ سن لیجئے، جو غیر مقلد آج میری یہاں بیان سن رہے ہیں، سن لیجئے، الحمدللہ حاضر ناظر جان کر رب کریم کو یہ سٹیٹمنٹ ہم دے رہے ہیں، اور میں ذمہ دار ہوں اپنی جماعت کا اور جماعت کے اقابرین علماء کا۔ اور ثابت کر دیجئے کوئی ایسی بات کہ ہم میں سے کوئی عالم اس قسم کی حرکات میں کہیں ملوث ہو اور ہم اس کو کفر کا فتویٰ نہ لگائیں، اور لگائے گئے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ کچھ معاشرے ماضی کے اگر آپ دیکھیں تو ایسے کچھ لوگ پیدا ہو گئے تھے، وہ پیری فقیری کے چکر میں اتنے آگے بڑھ گئے تھے، جاہل پیر، کہ انہوں نے دعوے کچھ ایسے غلط کر دیے، تو ہم نے انہیں اپنی جماعت سے، تو جماعت کی بات تو دور کی بات ہے، سنیت کی بات کی، ہم نے مسلمانیت سے ان کو خارج کر دیا۔ ہم نے کہا جو اس سے میل رکھے گا وہ بھی اس جیسا ہی مشرک کہلائے گا۔ لیکن الحمدللہ سارے چیزوں کو ٹھوپا نہ جائے جناب۔ مزاروں پہ اس لیے مزارات بنتے ہیں کہ وہاں مزارات پہ چس، ڈرگ، مافیا، جوا، شراب پی جاتی ہے، یہ سب سنی کرتے ہیں۔ استغفر اللہ، نعوذ باللہ، کیا بدبختی ہے! بہتان لگانے والے کا حشر جو کل اللہ کالے کرے گا نا، اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے بہتان جو لگاتا ہے وہ میری جنت سے 500 میل دور رہے گا، اس کو خوشبو تک نہیں ملے گی جنت کی۔ تو یہ بہتان ہے نا نرا! ارے کون سنی ہے بتاؤ؟ کون وہ عالم ہے جو چرس پی رہا ہے، بھنگ پی رہا ہے ان کے ساتھ؟ وہ علم کا تو دور کا تعلق نہیں ہے۔ ارے جو زمانے سے بیزار ہے، چور اچکے، وہ وہاں جا کے بس جاتے ہیں، نعوذ باللہ۔ پھر یہ کہو کہ اللہ والے کے یہاں، ارے اللہ والے کا کیا؟ اللہ والا تو اپنی رضا میں اندر موجود ہے، اس کے لیے کوئی حجم کی ضرورت نہیں ہے، وہ تو کہیں بھی فیض پہنچا سکتا ہے، آنے والوں کو جو فیض پہنچاتا ہے ان کو پہنچا رہا ہے، جن پہ غضب ہے تو اللہ بھی دیکھ رہا ہے، وہ اللہ کی زمین پر بھی تو حرکت کر رہے ہیں نا، اللہ بھی تو دیکھ رہا ہے، اللہ بھی تو انہیں معاف کیے ہوئے ہیں نا، جب تک ڈھیل دی ہوئی ہے۔ تو یہ بات تو اللہ پر بھی، اگر تم کو کہ اللہ کا ولی کب چاہے گا کہ یہاں چرس پینے والے آئیں یا موالی بیٹھے باہر، تو اللہ کے ولی بھگا کیوں نہیں دیتا؟ تو میرے دوست، اگر یہی بات تو رب تعالیٰ سے پوچھ، میرا رب کریم اپنی زمین پر یہ کیوں برداشت کر رہا ہے؟ کیوں چرس پینے والے، بھنگ پینے والے، گناہ کرنے والے، زنا کرنے والے اس دنیا میں ہیں؟
मेरा रब मोहलत दे रहा है, जब रस्सी खींचता है तो वो रस्सी ऐसी होती है कि ज़मीन के नीचे सब लोग चले जाते हैं तो ऊपर ज़मीन आ जाती है। ये जलजले इसी का पेशा खेमे हैं, ये तूफान इसी का पेशा खेमे, पता नहीं चलता बंदे को कि सोचता है बड़े VIP रूम में महल में बैठा है, एक तूफान आता है किसी को पता नहीं चलता। और कमाल तो ये कि साइंस आज तक इसकी रिसर्च नहीं कर सकी कि कब आएगा। बारिश के मामलात होते हैं, तूफान के मामलात होते हैं, आंधी के मामलात होते हैं, पहले बता दिया जाता है इन्फॉर्म कि आने वाली है, लेकिन जलजले के लिए आज तक अर्थक्वेक इनके पास इतना रिसर्च है। आप देखें तो इन यूनिवर्सिटी में हमारे अमेरिकन इतनी रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन वो ये कहने से कासिर हैं कि ये कब आता है, क्यों आता है, कैसे आता है, इसको हम नहीं बता सकते कि एक घंटे के बाद आएगा, आधे घंटे के बाद आएगा। अल्लाह, ये रब की कुदरत है भाई, हर चीज़ रब ने तुम्हें नहीं दे दी है, कुछ ऐसी चीज़ें रखी हैं जिससे तुम नसीहत लो। अगर बहतान लगाओगे तो ये बहतान नवाजी है, हकीकत आशनाई रखो, जो चीज़ है वो चीज़ रेक्टिफाई करो, उसका जवाब हासिल करो। निरे शिरक शिरक मुशरक ना ठहरा दो हर किसी को, गधे घोड़े बराबर ना करो। तो मेरे दोस्तों बुजुर्गों, किसी को इलाह समझ कर इबादत की जाए, अब उसे रब के बराबर तसव्वुर किया जाए, ये हमारा मसलक है कि वो मुशरिक के बराबर होगा, ना कि हम किसी वली को खुदा के बराबर समझते हैं, ना को खुदा के सिवा किसी दूसरे को इबादत का लायक तसव्वुर करते हैं, ना किसी वली को, ना औलिया को, ना मज़ारात को। खुद आका अलैहिस्सलाम पाक की मुकम्मल हदीस है कि अगर खुदा के सिवा किसी दूसरे को सजदा जायज़ होता तो मैं औरतों को हुक्म देता कि वो हर रोज़ सुबह के वक्त उठकर अपने खावंद को सजदा करें। मिश्कात शरीफ की हदीस का मफहूम उर्दू में मैंने पेश किया। अगर इसके बावजूद भी कोई सजदा की हरकत करता है तो ये उसका इनफरादी फ़ैल है, इसका इल्ज़ाम मज़हब अहले सुन्नत पर हरगिज़ आयद नहीं किया जा सकता। तो इन हकाइक़ की पेश नज़र अब देखें, अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला शानहू अहले सुन्नत वल जमात तो शिर्क से दूर हैं, और जो हम पर इल्ज़ाम लगाते हैं ना उससे बड़ा जाहिल और अहमक और कोई नहीं है कि किसी के अकीदे को समझे बगैर उस पर फतवाबाजी करना हिमाकत और जहालत की इंतहा नहीं तो और क्या है। अब निदाए गैरुल्ला और शिर्क, बाज़ लोग कहते हैं कि किसी नबी या वली को ये समझ कर पुकारना कि वह हमारी आवाज़ सुनते हैं शिर्क है, क्योंकि ये अल्लाह ताला की सिफ्त है और गैर खुदा में ये सिफ्त मानना शिर्क है। अल्लाह अकबर। इसके जवाब में कुछ पेश करूं तुम्हारे आपके सामने कि नबियों और वलियों को हम पुकारते हैं, ये कुरान व हदीस की मुतअद्दा रवायात मौजूद, सुनाता रहता हूं कभी कभी वक्त वक्त से। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता, सुनिए पारा नंबर 18 सूरह नूर, सूरह नूर अगर हफाज कराम हो तो मेरी गलती को ज़रूर सही कर लीजिएगा, इसलिए कि मैं हाफिज़ नहीं हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अगर कोई आगे पीछे नंबर या आगे पीछे पारा या सूरत हो जाए तो आप उसकी तारीफ ज़रूर करके मैसेज दे दीजिएगा। इस मामले में थोड़ा सा मैं अपने आप को बल्कि हर चीज़ में लाइल्म आदमी हूँ, ज़रूर नहीं बशर हूँ कि इतना बड़ा इल्म रखता हूँ, कभी कोई बात जहन में आने से कभी बात गलत भी हो जाती है, अल्लाह माफ़ करे। दुआ तो हम करते हैं अल्लाह जो बयान करूँ अल्लाह उसको तो कबूल फरमा, और गलती हो तो अपनी कर्म से माफ़ फरमा दे, हम तो कर्म के खता के पुतले। हो सकता है ज़बान से कोई ऐसी तूता या ऐसा कोई जुमला बेअदबी का निकल गया हो तेरी बारगाह में, तेरे महबूब की बारगाह में, ये अल्लाह तो हमें माफ़ फरमा। सच्ची और खुलूस ये है कि हम इस नीयत से नहीं कर रहे, लेकिन ये अल्फाज हैं, हम ज़बान हैं, बंदे हैं, बशर हैं, अल्फाजों में तकरार में कहीं आगे पीछे हो जाए, तू माफ़ करने वाला बेहतर है। माफ़ करना और माफ़ी तलब करना ये बहुत ज़रूरी है मेरे दोस्तों। खुद से कोई बड़ा बहुत बड़ा कोई दावा नहीं कर सकता कि मैं समंदर हूँ इल्म का, मैं अल्फाजों से खेल सकता हूँ, नहीं। वो अल्फाज अगर ये दावा करेगा मगरूरियत का तो वो भी फिसल जाएगा, फिर वो ऐसा फिसलता है कि अल्लाह उसको इतना झुका देता है कि आप देखें कि ऐसे कई कई लोग जो है ना गिर के फिर उठे नहीं हैं। अल्लाह गुरूर करने और मगरूरियत से माफ़ फरमाए, हमेशा इस जुल्म की सारी में ही रहना चाहिए। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कुरान मजीद में पारा 18 सूरह नूर के अंदर कि ला तजअलू दुआ अर-रसूल बैनकुम कदुआ इन बादिकुम बादा। तर्जुमा यानी रसूल को ऐसे मत पुकारो जैसे तुम एक दूसरे को पुकारते हो। क्या हुआ, क्या मिला हमें इस आयत करीमा से, क्या खस किया, क्या आका अलैहिस्सलाम को पुकारने से नहीं रोका गया
بلکہ یہ فرمایا گیا کہ آپ کو عام لوگ کی طرح، عام لوگوں کی طرح نہ پکارو بلکہ نہایت ادب و احترام سے پکارو. مثلا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، پکارو یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ. تم بھی کر کے ان کا چرچا، اپنے دل چمکاؤ، اونچے میں اونچا نبی کا جھنڈا گھر گھر میں لہراؤ. پکارو یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم وصلی علیہ صلاۃ وسلم علیہ سیدی یا رسول اللہ. میرے دوستوں، یہ تفسیر جلالین کے اندر امام جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اس مذکورہ آیات کے تحت کہ تم اپنے آپ کو عام لوگوں کی طرح جسے پکارتے ہو اسے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نہ پکارو بلکہ نہایت و ادب و احترام سے پکارو. کس طرح فرمایا آپ نے تفسیر جلالین میں؟ کہ یا رسول اللہ کہو اور یا حبیب اللہ، یا حبیب اللہ کہو. خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مصیبت، یعنی مصیبت اور تکلیف کے وقت صحابہ کرام کو حکم دیا، غور سے سنیے گا. ابن ماجہ سے آپ کو میں باب الصلاۃ الحاجات باب بھی بتا دیا، اور ابن ماجہ میں یہ حدیث پاک موجود ہے جس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مصیبت اور تکلیف کے وقت صحابہ کرام سے حکم دیا کہ وہ آپ کو پکاریں. چنانچہ حدیث پاک میں کہ ایک نابینا شخص نے بارگاہ رسالہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں حاضر ہو کر نظر کے لیے دعا کی کہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، کیا دعا کیا؟ محمد انی قد توجہت بک الی ربی فی حاجتی ہاذی. اے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اے محمد صلی اللہ تعالیٰ وسلم، میں آپ کے وسیلے سے اپنے رب کی طرف اپنی اس حاجت پہ متوجہ ہونا چاہتا ہوں. یہ دعا قیامت تک کے مسلمانوں کے واسطے تعلیم ہے. اس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کو پکارا گیا، کہا گیا یا محمد، یا محمد، ارے یا محمد. حضرت انس بن مالک رضی اللہ، مسلم شریف کی حدیث پیش کر رہا ہوں، حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے سنا شور مدینہ پاک میں، ایسا شور کبھی ہم نے نہیں دیکھا، سب طرف سے آوازیں آ رہی، ہم سب باہر نکلے، صحابہ دوڑ کر مدینہ کی طرف جا کے دیکھا تو مدینہ کے چاروں طرف چھتوں کے اوپر اللہ اکبر لوگ ہی لوگ جمع ہیں. ارے یہ تو کوئی جلوس لگتا ہے. ہم نے قریب گئے، ارے صدائیں کیا آ رہی تھی، ہم نے صدائیں سنی، صدا دینے والے کہہ رہے تھے مرحبا مرحبا یا محمدا، مرحبا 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 یا محمدا، مرحبا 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 یا رسول اللہ، مرحبا یا حبیب اللہ، مرحبا یا خیر خلق اللہ، مرحبا یا شفیع المذنبین. ارے ہم نے دیکھا کہ سب لوگ چھتوں پہ چڑھ کے روڈوں پر، سڑکوں پر، گلیوں میں آوازیں لگا رہے ہیں یا محمدا یا محمدا، مرحبا یا محمدا. سب نے یا محمد یا رسول اللہ کی صدائیں لگائیں. میرے دوستوں بزرگوں، ایسے محبت کے ساتھ ایک ایسے عاشق رسول کا ابھی میرے ذہن میں آ گئی بات اس واقعے سے، یہ بھی وارد ہوئی تھی، تو سنیے. اللہ اکبر، حضرت روم میں سارے لوگ بیٹھے ہیں اور اس ہستی کا مزار کی زیارت، ہمارے شاید روم کے آنر نہیں ہیں اس وقت، اگر وہ ہوں تو وہ تصدیق کریں گے کہ شاید وہ زیارت کر کے بھی آئے ہیں، الحمدللہ ہم لوگ بھی. تو یہ استنبول کے اندر میزبان رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضرت نام لکھیے آپ، حضرت میزبان رسول، حضرت میزبان رسول، حضرت نام لکھیے آپ، میں آپ کو شامل کرنا چاہتا ہوں، میزبان رسول حضرت، سبحان اللہ، حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ
का एक मतलब ईमान अफरोज जिक्र आपने तो सुना ही है, मैं आपको क्या सुनाऊँ। तारीख़ के दौर में अगर मैं हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सवाना पढ़ता था तो वो एक जहन में था मेरे कि इनका मज़ार शरीफ जो है ना इस वक्त इस्तांबुल में है, आई थिंक इस्तांबुल में है, तुर्की तुर्की के अंदर इस्तांबुल के अंदर है। तो मैं उनका वाक़िया अगर आपको नज़र कर दूँ कि वो इस्तांबुल में क्यों है, क्या हुआ था, मामलात क्या थे, अहले सुन्नत गैरतमंद क्यों है। अहले सुन्नत बेगैरत नहीं होता, याद रखिए, अहले सुन्नत गैरतमंद है। इसीलिए हम कहते हैं मुमताज़ कादरी गैरतमंद है, बेगैरत नहीं है, गैरत होनी चाहिए। अगर अपने बाप के बारे में अगर कोई बात सुनता है, खुदा की कसम अगर वो बेगैरत है, वो सुनकर खामोश होकर बैठ जाता है, कैसा उछलता है, अरे कैसा उछलता है। मैं आपको वाकया सुनाऊँ, एक मौलवी साहब थे, मैं कह रहे थे कि मैंने उसके बच्चे को उसके वालिद की शिकायत की, उसका बेटा नमाजी था, भले बेटा नमाजी था, मैंने उसको कह दिया बेटे को, बेटा तेरा बाप यार बिल्कुल रोड पर बैठा रहता है, फुटपाथ पर बैठा रहता है, समझा यार बिल्कुल ऐसा ही है। मेरा अंदाज़ यही था थोड़ा सा कि यार बस बैठा रहता है, कम से कम नमाज के लिए वक्त पे आ जा यार, तुम आता है तेरा बाप नहीं आता। उस बेटे को बुरा लग गया, उस बेटे ने बाप को कहा अब्बा वो मौलवी जो है ना मस्जिद का तेरी ज़बरदस्त बुराई कर रहा, तू यहाँ बैठा होता। ओ उसने कहा बेटे आज के बाद मस्जिद में ही नहीं जाना, उस मौलवी का मुँह ही नहीं देखना तुझे, तो तूने अगर मौलवी का देखा तो फिर तू मेरा नहीं, मैं तेरा नहीं। बताइए ये एक दुनियावी गैरत, ये दुनियावी गैरत दिलाएगी। तो बेटे ने मस्जिद जाना छोड़ दिया, उस मौलवी से नफरत शुरू हो गई और वो बाप भी अलग जहालतों की देखे कैसी, लेकिन वो गैरत दुनिया की गैरत थी, उसको बाप की गैरत थी तो उसने किया। और हमें आका अलैहि सलाम की गैरत नहीं कि आका अलैहि सलाम की शान के अंदर कोई ऐसी बात कह दे और हम इतने बेगैरत कान मोड़ के चुप जाए, मसलियत पसंदी नहीं। हम क्या, हमारा क्या काम है, हमारा काम तो बस ख़त्म खादिया करना है और ख़त्म गौसिया कर लेना और इज्तिमा कर लेना, इधर चले जाना बस बस। नहीं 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 हम नहीं लड़ेंगे, इनको कहने दो नऊज़ुबिल्लाह, इनको कहने दो, कहने दो, ये गैरत है तुम्हारी। याद रखिएगा, सुन लो मेरा जुमला, हदीस पाक में आता है कोई बेगैरत जन्नत के अंदर नहीं जाएगा। अगर किसी के अंदर गैरत नहीं है वो जन्नत में दाखिल ही नहीं होगा। ये जन्नत के दरवाजे पर और ऊपर पिलर पे लिखा हुआ है, हदीस मैंने पढ़ी है मेरे दोस्तों, इसलिए बता रहा हूँ, कोई सुनी नहीं पढ़ी, कि बेगैरत शख्स इसको गैरत नहीं है वो जन्नत में नहीं जाएगा। तो ये हमारी गैरतों को क्या हो गया, हम आका अलैहि सलाम की शान को सुनकर कुछ बोलते भी नहीं है, खामोश, क्या फायदा ऐसा दीन का। अरे दीन तो वो है, आओ मैं तुझे बता रहा हूँ ना वो बात, वो अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला का जिक्र आ गया तो ये गैरत का जिक्र आ गया, वरना तो मैं कोई मौजू नहीं था, मौजू तो चल ही रहा यही है। और ये भी एक हिस्सा है अहले सुन्नत के अकीदे का। एक जंग हुई तुर्की के अंदर ईसाइयों से, हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सिपहसालार थे, बहुत बड़ी उम्र थी, काफ़ी ज़ईब भी थे, साथ थे, और उसके आपके मातहत थे हज़रत खालिद बिन वलीद के साहबजादे अब्दुलरहमान बिन खालिद वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। आप साथ थे, आप सख्त बीमार हुए तो आपने कहा एक दिन अब्दुलरहमान शायद मेरी हाज़िरी हो गई है, शायद मैं ज़्यादा अरसा ना रहूँ, मैं चला जाऊँगा, तू संभालना और दुश्मन पर मुसल्लत रहना और जब तक दम है जंग लड़ते रहना। इत्तेफाक से दो तीन दिन बाद आपका विसाल शरीफ हो गया तुर्की के अंदर, तुर्की इस्तांबुल के अंदर मुसलमानों और ईसाइयों में जंग जारी थी, चल रहा था मामला। जब ईसाइयों को पता चला, क्रिश्चियनों को पता चला, ईसाइयों को पता चला कि कुछ गहमा गहमी चल रही है इस्लामी फ़ौज में, मुसलमानों की फ़ौज में कुछ गहमा गहमी, अफरा तफरी मची हुई, क्या मामला, जाओ। जासूसों ने बताया कि आज उनके एक अमीर जो हैं अबू अय्यूब अंसारी इंतकाल कर गए हैं, विसाल कर गए हैं, इसलिए गहमा गहमी है। ओ हो, उस वहाँ के किंग ने एक पैगाम भेजा, आप सुन रहे हैं ना गौर से, समझ में आ रही है बात आपकी, अल्लाह ताला जजा दे आपको, जजाकल्ला मेरे दोस्तों सुन रहे हैं। बाकी लोग, मैं चाह रहा था कि आपके जो है ना ऑनर भी सुनते, क्यों ऑनर को बड़ा शौक है इन मज़ारात के लोगों की बायोग्राफी, और ख़ुद बाकायदा देख कर आते हैं तो सवालात भी करते हैं उनके, तो वो ज़रा ये लेते कि अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इतना बड़ा मामला, तो माशाल्लाह किस तरह बैकग्राउंड में आकर मैं मुख्तसर कर रहा हूँ, इसलिए कि वक्त नहीं है मेरे पास, बहुत तफसील है इनकी।
तो वो जासूस ने आके बताया, तो उस किंग ने ईसाइयों के लिखा खत कि देखो अगर इसको तुमने, तुम्हारा जो साहबी इंतकाल कर गया, इसको यहाँ दफनाया ना तुमने, तो हम इसकी कब्र खोद के इसके टुकड़े कीमे करके इसको हवा में उड़ा देंगे, लेकिन इसको यहाँ दफन होने नहीं देंगे। नऊज़ बिल्लाह, सुम्मा नऊज़ बिल्लाह, अल्लाहु अकबर। अब्दुर्रहमान खालिद वलीद कुर्बान जाऊँ उसकी गैरत के ऊपर, किस अजीम बाप का बेटा, खालिद बिन वलीद का बेटा, अल्लाहु अकबर। देखो गैरत मुसलमानों, गैरत सुन्नियों, देखो इस अब्दुर्रहमान के अल्फाज में बता रहा हूँ, हदीस के जो अल्फाज हैं। आपने उसके खत का जवाब दिया, उसने कहा ओ बदबख्त, खुदा की कसम दफनाएंगे तो हम यहाँ, अगर मेरे मेज़बान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अय्यूब अंसारी की कब्र मुबारक को हाथ भी लगाया, इनकी जिस्म मुबारक को तूने टच भी किया, हिस्सा भी लाया, तो ये आज मुसलमानों का जर्नल तुझसे वादा करता है तेरे शहर तेरे मुल्क के सारे गिरजों को ना तबाह कर दिया, तो खुदा की कसम मुझे अब्दुर्रहमान बिन अब खालिद बिन वलीद ना कहना। ये खुद का जवाब दिया उसने, बोला एक गिरजा तेरा यहाँ नहीं रहेगा अगर तूने इसके साथ बदतमीजी की। गैरत देखो यार, गैरत देखो कि एक सहाबी के लिए आका अलैहिस्सलाम सलाम के गुलाम के ऊपर कोई बात आ गई तो किस कदर गैरत खाई उस सहाबी ने, और इतना बड़ा चैलेंज दे दिया कि मैं तुझे ऐसा कर दूंगा, फिर मैं नहीं देखूंगा तू कितना पावरफुल है, कि तू मेरे से पावरफुल है या तू बढ़कर है, क्या कर लेगा देखूंगा। तो इसीलिए कहा गया गैरतमंद अल्लाह को पसंद है, गैरत होनी चाहिए यार अपने, कम से कम इस्लाम का बंदा मुसलमान तो गैरतमंद होना चाहिए कि इस्लाम के नाम पर, सहाबा के नाम पर, सरकार के नाम पर कोई बात हो तो उसका जोश खून मानना चाहिए, उसका रुआ रुआ चमकना चाहिए, कम से कम इतना तो हो ना। लड़ ना सके तो लड़ने जैसी अंदाज तो बनाए ना, ये है कमाल की बात। तो मेरे दोस्तों खैर तफसील चली जाएगी, वो ऐसा कि दफना दिया गया, वो डर गया, कौन जनरल डर गया, जनरल डर गया, उसने दोबारा नहीं किया। बैतुल वो जंग चलती रही लेकिन वो फतह नहीं हुआ, तुर्की तुर्की फतह नहीं हुआ कुछ, और मतलब काफ़ी अरसों के बाद मेरा ख्याल है सुल्तान मोहम्मद ने उसको फतह किया, अल्लाह रहमतुल्लाह ताला ने, बहुत बड़ा जनरल था मुसलमानों का, उसने काफ़ी सदी के बाद, एक सदी के बाद या 50 साल के बाद या 70, बैतुल बहुत लंबा अरसे के बाद वो फतह किया तुर्की को मुसलमानों की हुकूमत में। तो हुआ ऐसा कि इतने अरसे में हुजूर सैयदना अबू अंसारी रदी अल्लाह तआला की कब्र अनवर जो है ना वो साफ़ हो चुकी थी, जाहिर है निशानी नहीं कोई, किसी ने उस ज़माने में कोई ऐसा तरीका तो नहीं था ना कि पत्थर की या कोई स्लेब, वो बिल्कुल प्लेन हो गई, पता नहीं चला कहाँ गई कुछ नहीं। लेकिन मोहम्मद सुल्तान मोहम्मद को बड़ी अकीदत थी, उसने कहा यहाँ अबू अय्यूब अंसारी का मज़ार शरीफ है, ढूँढो कहाँ है, कब्रस्तानों में ढूँढा गया कहाँ मिलता, कोई सवाल ही नहीं। आपने फरमाया इस मुल्क का इस शहर का जो गौस है कुतुब है उसको ढूंढो उसको लाओ। हजरत क़िबला अश्शम्स रहीमुल्लाह ताला अलैह बहुत बड़े कश्फ के बुजुर्ग गुजरे हैं, अल्लाह के वली गुजरे हैं, उनको लोगों ने बताया कि ये आज के दौर में सबसे अल्लाह के वलीउल्लाह हैं, बहुत इनका जहद है, इनका बहुत बड़ा तकवा है और इनके अंदर बहुत रूहानियत है। जब उन्हें लाया गया, जब उनको लाया गया, नहीं अश्शम्स तबरेज नहीं, उनको लाया गया तो वो बुज़ुर्ग जो हैं अल्लाहु अकबर, जब लाए तो उनको सुल्तान ने कहा कि हमें आप अपने कश्फ से बताएं कि हज़रत अबू अय्यूब अंसारी का मज़ार कहाँ है। जब उनको लेकर गए सारे कब्रस्तान, कितना बड़ा कब्रस्तान होगा अगर आप तसव्वुर तो करेंगे मात, जब वो जा रहे थे जाते जाते एक जगह रुककर आंख बंद की और कहा कि इसके अतराफ में ही अल्लाह के प्यारे महबूब के सहाबी का मज़ार है, यानी 2 फीट या 1 फीट के दौराए पर उन्होंने खड़े होकर कहा। देखिए आप कमाल की बात है, ये तो कमाल है। देखो शिर्क को बिद्दत कहने वालों, इल्म पर बात करने वालों, हुजूर के इल्म गैब जो हुजूर का जानता है मानता है उसको तुम शिर्क व बिद्दत कहते हो, और आओ अल्लाह के इस प्यारे हबीब के गुलाम, एक गुलाम जो सहाबी भी नहीं है अल्लाह का वली है,
उसने जमीन के नीचे हजार मन उसके नीचे बता दिया कि कहां वो बुजुर्ग मतवन है, यही जिम्मेदार है। अपने रूहानियत से, अपनी कश्फ से देखिए आप, कमाल है। और आप वहां बात कर रहे हैं सरकार के ऊपर कि सरकार नहीं जानते कुछ भी, दीवार के पीछे नहीं जानते। अरे वो तो बहुत दूर की बात है, तू यहाँ तो आ, ये गुलाम क्या कहता है, तो देखो यही मतफन है। सबने कहा ये कैसे हो सकता है, चार फीट है, कहाँ खोदे हम। फिर आपने उंगली का इशारा किया कि मुझे इस जमीन के नीचे नूर की रोशनी नजर आ रही है, नूर की रोशनी नजर आ रही है। जब खोदा गया तो वो मजार बरामद हुआ जो आज आप देख रहे हैं। फिर सुल्तान महमूद मोहम्मद ने रहमतुल्लाह ताला ने वो मजार को आलिशान जितना बना सके बनाया, इसके बाद तो डेवलप हुई। तो ये है सैयदना अय्यूब अंसारी। अय्यूब अंसारी का वाक्य यूँ मेरे जहन में आया कि या रसूलल्लाह का नारा जो लगाया था मैंने वो उसकी तरमीम में, कि सबसे पहले नारा भी आपने लगाया। और हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब मदीने के सारे लोग कह रहे हैं या मुहम्मदा, तो हम भी उनके साथ शामिल हो गए, मरहबा या मुस्तफ़ा, मरहबा या मुस्तफ़ा, मरहबा या मुस्तफ़ा, मरहबा या मुस्तफ़ा, सरकार की आमद मरहबा, सरकार की आमद मरहबा, मरहबा। हर मदीने की छतों पर, रोडों पर, गलियों में हर आदमी ये सदाएं लगा रहा था। अब तुम कहोगे यार ये चलो ठीक है, मान लिया, मैंने हदीस पढ़ ली, आपने हदीस बता दी, बिल्कुल मिशकात शरीफ का बता दिया, आपने मिकात का बता दिया, आपने सलातुल हजात का बता दिया, इब्ने माजा का, आपने कुरान करीम का बता दिया, आपने मिशकात से बाबुल करामत का भी बता दिया, ये सारी मामले रेफरेंस भी सुन लिए। लेकिन यार ये तुम जुलूसों के अंदर, ये तो सही है, चलो या रसूल अल्लाह का नारा लगा लिया, ठीक है, ये झंडे तो तुम लगाते हो हमारे दिलों को, हमारा दिल जो है जल जल के मर जाता है, हमें लगता है कि हम घर से बाहर ना निकलें, हम नमाज पढ़ने भी नहीं निकलते, देखो तो गलियों में झंडे ही झंडे, देख देख के हमारा दिल कुटता है, बदबख्तों दिल कुटता है, झंडे लगा। ये झंडे तो कहीं नहीं थे, ये झंडे तो तुम्हें उस जमाने में कहीं नहीं, बताओ कौन सी हदीस में आया कि सब झंडे लेके निकले साहबा और तुमने झंडे लगाने शुरू कर दिए। आइए अल्लाह हू अकबर, इसका भी मसला हल ही कर दें, इसका भी मसला हल ही कर दें अल्लाह। इसको तो खैर बहुत सारे मुहद्दिसों ने कलाम किया है, और तफसीर एक और किताब है नाला इमदाद गरीब रहीमुल्लाह ताला अलैह, ये हमारे सुल्तान हिंदुल वली और हज़रत सैयद ज़ैनुल आबिदीन, इस हदीस के जो मैं बयान करने जा रहा हूँ झंडे के बाबत, कि किस तरह हम झंडे लगाते हैं और क्यों हुआ, तो ये बुखारी में भी है, लेकिन झंडा नहीं है बुखारी में, बैठ तो समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ क्या किया, अमल क्या किया, वो उसके रेफरेंस में इंशाल्लाह आपको देता जाऊँगा। कुरान हदीस में मैंने जो अभी कुछ तो दिए हैं जो मुझे याद थे कि मैंने आपको बता दिया, वरना माशाल्लाह हर किताब के अंदर आप देखेंगे जहाँ भी, जब मदीने शरीफ का, मदीने पाक का, और खुद उसमें भी है फतावा रशीदी, आप देखिए ओह फतावा रशीदी का भी रेफरेंस मुझे याद है कि इनकी खुद की अपनी मुकल्लिद इमाम की, इनके अपना मानने वाले की किताब के अंदर भी था कि हुआ ऐसा कि रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आए हैं मेरे आका शहर मदीना में दाखिल हुए। याद रखिए सारे मदीने वाले और अरब वाले पगड़ी पहना करते थे, इमामा शरीफ पहना करते थे वाइट कलर का, ठीक है वाइट कलर का। अब हमने ग्रीन कर लिया तो यार ये को बात तो नहीं भी ना, अब तुम कलर पे फतवा लगा दो, हमें कह दो कि यार तुम ग्रीन क्यों करते हो, तुम मुशरिक हो, नऊज़ु बिल्लाह, अस्तग़फ़िर, बदबख्त, अब तो कलर पे आ जाएगा, फिर कलर पे भी नहीं पड़ेगा तो फिर तू कहेगा उस पर लिखा क्यों है, उस पर आ जाएगा तो फिर तो तेरी ज़िद पर ज़िद है, मैं ना मानूँ, फिर तो मैं ना मानूँ तेरी बात। मेरी मिसाल वही है जो मैं अक्सर दिया करता हूँ उस औरत की, उस बीवी की, जो अपने शौहर वलीउल्लाह को मानती ना थी, वो अपने वलीउल्लाह शौहर को कभी मानती ना की थी, हैं, वलीउल्लाह ने उसको करामत करके दिखाई चुपचाप से, छुप के दूर से, तो आके तारीफ करने लगी वो औरत, अरे यानी अपने शौहर ने ये दिखाने के लिए कि मेरी बीवी मुझे पसंद करे, मुझे मेरे को तस्लीम करे कि यार मैं इतना बड़ा वलीउल्लाह हूँ, मैं पीर साहब हूँ, लोगों को इतनी करामत दिखाता हूँ, मेरी बीवी मुझे मानती नहीं है तो क्या करूँ। तो एक दिन छुप के उसने दूर लोगों को जमा किया और कहा कि बहुत बड़े वलीउल्लाह आए हैं। ये बीवी अपने घर से छत पर जब देखने लगी तो वो वलीउल्लाह हवा में उड़ रहे थे। आह, बीवी ने कहा क्या वलीउल्लाह है, ये है वलीउल्लाह, एक मेरा शौहर है वलीउल्लाह, हवा में कभी उड़ता नहीं, बातें करता रहता है। ओहो, इतनी खुश हुई, जैसे ही वलीउल्लाह घर में दाखिल हुए, उनके शौहर, और से सुनिएगा, मैं ना मानूँ, तो घर में दाखिल हुए तो कहने लगी, अरे मियाँ साहब आ गए, बड़े वली बनते हो, बड़े पीर बनते हो यार, देखो आज पीर महल्ले में आए थे, उड़ रहे थे भाई, सारे लोग तारीफ़ें कर रहे थे उसकी, ऐसे उड़ रहे थे हवा में, ये पीर है, ये पीर की करामत है, तुम क्या पीर हो। और शोहर हंसने लगा, अच्छा बीवी
हाँ, इसने दो चार पड़ोसी को बुलाया, उसने कहा भाई कौन उड़ रहा था? पड़ोसी ने कहा आप ही उड़े थे। हैं, आप उड़े थे? अब सुनिए, बीवी कह रही तुम थे क्या वो? बोला हाँ मैं था। बोला कहने लगी बीवी अच्छा जब भी कहूँ कि टेढ़ा क्यों उड़ रहे थे, सीधा नहीं उड़ रहे थे तुम, उड़ते हुए भी टेढ़े थे तुम। अल्लाह अकबर। तो ये हाल इन देवबंदियों वहाबियों का, अहले हदीसियों का, चिट्रालियों का है कि कभी भी मसलक हक आला हजरत मसलक अहले सुन्नत को ना मानना, ना तस्लीम करना, मैं ना मानूँ, कहीं ना कहीं पटकार होती है। मेरे दोस्तों हुआ ऐसा, आका अहले सलाम तशरीफ लाए, इतना जम गफीर रश, आपने ऊँटनी मुबारक पर तशरीफ ला रहे हैं, आप देखिए वो मंजर, से मंजर कशी में आपको कर रहा हूँ, वहाँ आए तो हर आदमी ये चाहता था उस मजमे में, जुलूस में, जैसे हम तौर पे जुलूस में हम जाते हैं ना, तो कोई हमारा बुजुर्ग, हमारा पीर मुर्शिद, वो जुलूस तो ट्रक के ऊपर हो तो हमारी दिल चाहता है कि वो मेरी तरफ मुतवज्जो, तो हम हाथ के इशारे से या मुर्शिदा हाथ, दोनों हाथ हिलाकर इस तरह के तके वो नज़र फेरे और मुझे देखे और मैं सलाम का जवाब दे दूँ, मेरा काम बन जाए, ये होता था। तो वहाँ जब देखा, सब ने देखा कि सारे लोग नारे लगा रहे हैं, कुछ लोग बिद्दू भी थे, बिद्दू लेक थे जिनके हाथ में लकड़ियाँ थी, खेतों वाले वो हाथ में लकड़ियों चले जा रहे थे, उन्होंने देखा कि सारे लोग तवज्जो कर रहे हैं, नारे लगा रहे हैं, यार सुलो तो सरकार सबको बारी बारी देख रहे हैं, मुबरहबा कह रहे हैं, हम इतनी दूर हैं हम कैसे पता करें। उन्होंने क्या करा, सुनिए आप, सुन लीजिए रेफरेंस के तौर पर अपने पास, उन्होंने क्या करा, अपनी पगड़ी मुबारक निकाली, अपनी लकड़ी पे बांधी, बांध कर उसको झंडे की शक्ल दी और लहराने लगे ऊपर, तो सारे सरों के ऊपर से उनके झंडे लहराने लगे, तो मेरे आका ने मुड़ के देखा कि ये कौन सा ग्रुप है जो झंडे ले रहा है। ऐ झंडे उठाओ, झंडे लहराओ, आका की आमद है। सुभान अल्लाह, ये जो मुहदिसों ने बयान किया, तो इस ज़मन में हमारे मुहदिस ये फरमाते हैं कि झंडों की तो खैर वो हज़रत जिब्रील से भी ले लें आप, लेकिन हम तो एक बात बता रहे हैं कि जुलूस में झंडे इस सुन्नत सहाबा है। क्या क्या आलिशान समझ लीजिए कि सुन्नत है, क्या प्यारी सुन्नत है कि दोस्तों तमाम सहाबा ने इसको अपनाया और इस तरह अपनाया कि सरकार खुश हुए इसके अमल पर और उनको मुस्कुरा कर देखने लगे कि देखो सुभान अल्लाह, ये तो सहाबी मेरे से दो हाथ आगे उस मामले में हो गए कि अपनी तवज्जो दिलाने के लिए, मेरी तवज्जो दिलाने के लिए कि मैं मुतवज्जो हूँ सरकार, तो इन्होंने ये काम किया। तो हम भी ऐसे ही करते हैं, झंडे लहराते हैं ताकि सरकार हमारी तरफ मुतवज्जो हो जाए, हुजूर की निगाह करम हमारे घरों पे हो जाए, छतों पे झंडे इसलिए लहराते हैं कि जो तारीकी हमारे घर में मौजूद है, अल्लाह अपने हबीब के सदके, अल्लाह आपके हबीब की निगाहों के सदके, उस तबरक के सदके हमारे घर में रोशनी अदा कर दे। ये हमारा ईमान है इंशाअल्लाह अज़्ज़ो जल, हमारा और कोई मकसद नहीं है शिर्क व बिदअत का। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अब आगे चलते हैं थोड़ा सा, मैंने हवाला दे दिया, अब वो इंसारी का काफ़ी लंबी बात गुफ्तगू थी, वो हज़रत सईद उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला के ज़मन में आपने उनका वाक़या हदीसों में सुना है, हज़रत सारिया बिन जबल का, ये मिशकात कुल बाबुल करामत में है, हज़रत सारिया ने आवाज़ सुन ली या सारियतुल जबल। तमाम मुसलमान हर रोज़ जो है ना नमाज 5 मरतबा पढ़ते हैं, उसमें क्या होता है, अस्सलामु अलैकुम अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, यह नमाज के अंदर जो है ना तहियात में हुज़ूर अलैहि सल्लम को पुकारना वाजिब है। यह अलैका का जो सीगा है ना, अलैका का मर्जा, उसका ज़मीर जाती है हाजिरी पर, अगर हुज़ूर हाजिर ना होते तो का नहीं लगता है अरबी में, अलैहुम लग जाता और कुछ भी लग जाता, लेकिन का कहने का मकसद यह है कि हम जब किसी को कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, अली का जब कहते हैं तो उसका मतलब मेरे सामने खड़ा है, जब भी मैं उसको सलाम कर रहा हूँ अब उसको मुझे जवाब देना है। तो जब नमाज में अस्सलामु अलैका कहा गया, इसका मर्जा यही है कि मेरे हुजूर अल्लाह मेरे सामने खड़े हैं। मेरे दोस्त सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर मुकम्मल करके पहाड़ पर खड़े होकर क़यामत तक के पैदा होने वाले अफराद को उनकी रूह में पुकारा, तमाम रूहों ने इस आवाज़ को सुना, जिसने इस आवाज़ पर लब्बैक कहा होगा या कहा वो ज़रूर हज करेगा, और जो खामोश रहा वो कभी भी हज नहीं कर सकेगा। ये तफसीर रूहुल बयान में है, तफसीर मदारक में भी है और बेशुमार तफसीरों में ये मौजूद है बात। तो कुरान हदीस की इन तमाम रवायतों के मुताबिक खुदा के सिवा दीगर लोगों को पुकारना का वाज़ह सबूत आपके सामने ये चंद मैंने तफसीरों के हिसाब से पेश किया, किस तरह बुजुर्ग आलेदीन कामिलीन अपनी दुआओं वजीफ़ों में आका अलैहिस्सलाम को पुकारा करते थे। इमाम बुसूरी अलैहि रहमतुर रिजवान, या अकरमुल खल्की मन अलूजू बिही, या अकरमुल खल्की माली मन अलूजू बिही सिवा का इंदा हुलूलिल
حادث الامامی اے مخلوق بہترین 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 شخصیت میرے آپ کے سوا کوئی نہیں ہے. مصیبت مصیبت میں میں آپ سے پناہ لوں گا, اس وقت میری مدد کیجئے. امام بصیری کی پورا قصیدہ دیکھ لیجئے. اللہ اس قصیدے کو تو ہر کوئی اپنائے ہوئے, ہم ہی نہیں, ہر غیر مقلد کے پاس جا کے دیکھ لیجئے. پڑھتا ہوا نظر آتا, دعا کے اندر پڑھتا ہوا نظر آتا. حضرت امام اعظم رضی اللہ تعالیٰ قصیدہ نعمانیہ میں دیکھ لیجئے آپ. یا سید السادات جی تو کا قاصدہ ارجو رضا کا واحتمی بھی ہماک, یہ امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ لکھا کہ پیشواؤں کے پیشوا میں دی ارادے کے ساتھ آپ کے ساتھ آیا ہوں. بلکہ خود ابن ان کے محج اللہ مکی امداد اللہ محج مکی انہوں نے ایک قصیدہ لکھا جس میں حضور سے استغاثہ کیا ہے. میرے دوستو سیدنا زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین محبوب عید الظالمین فی مرکب المزدہمین. اے رحمت للعالمین زین العابدین کی امداد کو پہنچو اور اس ظالموں کے ہاتھ میں اس قید سے مجھے آزادی دو. یہ حضرت زین العابدین کا فرمان ہے. اللہ اکبر. میں امداد اللہ مہاجر مکی کا یا محمد مصطفیٰ فریاد ہو, بڑی اچھی نعت کہی انہوں نے فریاد کے مناجات میں کہ اے رسول قبر کے شاید یاد, اے رسول کبریا فریاد ہے سخت مشکل میں پھنسا ہوں آج کل, اے میرے مشکل کشا فریاد ہے. یہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کتاب میں, انہی کی کتاب ہے نالہ امداد غریب. میں نے حوالہ دیا تھا آپ کو کہ یہ امداد اللہ مہاجر مکی صاحب کی کتاب ہے. تو میرے دوستوں مولا علی کو مشکل کشا کہہ دیں تو بھی شرک کے فتوے لگتے ہیں. اللہ اکبر. بس کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں نہ مانوں والی بات ہے. جو میں نے کچھ ریفرنس آپ کو شرک کے حساب سے دیے, یہ شرک نہیں ہے. غیر اللہ پکارنے کی ممانعت جو ہے وہ قرآن مجید میں آئی ہیں, ولا تدعوا من دون اللہ ما لا ينفعكم ولا يضرکم, سورہ یونس کے اندر آیا یہ بات کہ اللہ کے سوا کسی کو نہ پکارو جو تم کو نفع نقصان نہیں پہنچا سکتے. دوسری آیت میں بھی ہے, ویعبدون من دون اللہ ما لا ينفعهم ولا يضرهم. بعض لوگ خدا کو چھوڑ کر ان کو پکارتے ہیں جو ان کو نفع نہیں دیتے نہ نقصان. اس آیت سے بھی معلوم ہوا کہ غیر اللہ کو پکارنا شرک ہے. جواب ان آیت کریمہ کا, یہ لوگ یہ آیت کریمہ کوٹ کرتے ہیں اسٹیکر میں, فیس بک پہ ہر جگہ ڈالتے ہیں, اس کا جواب بھی لے لیجئے. اول تو ان دونوں آیتوں میں, جیسی بھی دیگر آیتوں میں, جہاں کہیں بھی لفظ دعا آیا ہے, تدعو تدعو آیا ہے, اس سے مراد پکارنا نہیں عبادت ہے, سمجھ لیجئے. جس طرح یہ کہتے ہیں مسجدوں میں اللہ کے سوا نام لینے والے, کہ مسجدوں کے باہر آیت کریمہ تلاوت آیات لکھی ہوئی ہوتی ہے کہ مسجد میں غیر اللہ کو پکارنا, ترجمہ یہ کیا بدبختوں نے کہ غیر اللہ کو پکارنے والا مشرک ہے, جبکہ خود یہ پکارتے ہیں مؤذن کو, مولوی صاحب کو, متولی کو, نمازیوں کو, تو یہ مشرک نہیں ہوئے. فتویٰ اس لیے لگایا انہوں نے بدبختوں نے کہ ہم صلاۃ السلام پڑھتے ہیں, نعت شریف پڑھتے ہیں مسجد میں, تو انہوں نے کہہ دیا کہ جو مسجد میں اللہ کے سوا کسی کو پکارے وہ مشرک ہے. خود ہی پھنس گئے اپنے داموں میں جب آئی بات. تو یہ تدعو جہاں بھی ہوتا ہے دعا کے لیے, یہ عبادت کے لیے ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے. تو مقصد یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو, ہمارا بھی یہ عقیدہ ہے الحمدللہ. ہم اس آیت کے ہرگز خلاف نہیں ہیں. اگر مطلقاً ہر ایک کو پکارنا شرک ہو تو پھر ہم لوگ روزانہ بہن بھائی دوست احباب عزیز اقارب سب کو پکارتے ہیں. تو دنیا میں کوئی شرک سے نہ بچے, خدا ان لوگوں کو عقل شعور عطا فرمائے, یہی کہہ سکتا ہوں. دوسرا جواب ان آیات کا یہ ہے, سنیے, کہ من دون اللہ سے مراد, اب من دون اللہ یہاں ہیں, یہ تھوکتے ہیں ولیوں کو اللہ کے اور نبیوں کو, یہ ہرگز مراد نہیں ہے. جو لوگ بتوں سے متعلق آیات کو ولیوں پر چسپا کریں, حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فرمان کے مطابق وہ سب سے زیادہ خطرناک شرارتی اللہ کے نزدیک اور فتنہ باز لوگ ہیں. بکان ابن عمر اہم شرار خلق اللہ, بخاری شریف میں ہے یہ, کہ وہی ہے جو مطلب اللہ کے نبیوں اور ولیوں کو پکارنے کو ہرگز کہیں ممانعت نہیں ہے, اور جو لوگ اس کو شرک سمجھتے ہیں وہ قرآن حدیث سے ناواقف ہیں. یہ کچھ میں نے آپ کے سامنے شرک کے حوالے سے کچھ معروضات پیش کی. میں نے کہا نا کافی لمبا چیپٹر ہے,
कुछ बिदत के बारे में भी आप थोड़ा सा इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो मैं तफसील से शिर्क और भी गुफ्तगू करेंगे आप, क्योंकि अभी तो काफ़ी इसके अंदर मवाद है जो भाभिया और देवबंदियों की किताबों के हवाले से मेरे पास मौजूद है। तो समाना कासमी देख लें और उन किताबों में उन्होंने क्या क्या लिखा है, तो कभी वक्त हुआ रमदानों में तो इसकी तफसील से मैं आपको बताऊंगा कि इन्होंने क्या क्या खराफात बकी हैं अपनी कुतुब के अंदर। फतावा रशीदिया में भी मौजूद हुआ इसके सब की। सिद्दीक हसन खान भोपाली ने भी इस किस्म की हरकत की है, तो वो कभी इंशाल्लाह हुआ तो इस शिरक बोले क्या क्या किन लोगों कैसे कैसे शिरक किए हैं, तो अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला हमें इस शिरक से बचने की तौफीक अता फरमाए। सही मानों में जो दीन मतीन है कुरान हदीस की रोशनी में सहाबा के तरीक से हमें उस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अब आइए अल्लाह ताला फरमाता है बदी समावाती वलर्द, ये बिदअत, बिदअत का मसला भी हल कर लीजिए दूसरे चैप्टर में जो हमारा हकीकत है शिरक बिदअत की। अल्लाह ताला कुरान ने फरमाता है जितनी ज़मीनें आसमान के अंदर नए तरीके से ईजाद करने वाला अल्लाह ताला ज़मीन व आसमान बदी समावाती वलर्द, यानी बदी के माने इस्लाही और इस्तलाह के अंदर नई चीज़ का ईजाद करना। लफ्ज़ बिदअत जो है बदी बिदत से मुश्तक है, जिसके माने हैं नई चीज़ का ईजाद करना, और शरीयत में इसकी इस्तलाह है बिदत को सही तारीफ यूँ समझिए कि दीन में कोई ऐसा काम राइज करे जो शरीयत के ख़िलाफ़ हो वो बिदत है। यानी हर बिदत बुरी और गुमराही नहीं है, बल्कि वो बिदत गुमराही है जिससे दीन इस्लाम के किसी उसूल या कुरान सुन्नत के किसी कानून की ख़िलाफ़ वर्जी हो। चुनाचा एक हदीस पाक में आका अलैहिस्सलाम का इरशाद इकरामी है मिश्कात में बाबुल एहतिसाम फिल सुन्ना कि मन हद्दस फी अमरिना हाजा मा लैसा मिनहु तहूरा, यानी हमारे दीन में जो ऐसी बात राइज करे जो इसमें ना हो यानी दीन के ख़िलाफ़ वो मरदूद है। तो इस हदीस पाक से साफ जाहिर देख लीजिए आप कि हर बिदत बुरी नहीं है, बल्कि जो बिदत किसी शरई उसूल के मुतसादिम हो ना मुखालिफत में हो वो बुरी है। बिदत की अकसाम हैं, दो अकसाम में बिदत की मशहूर हैं जो आप जानते हैं, बिदत हसना और बिदत सैया। बिदत हसना उसको कहते हैं कि हर उस नेक काम को कहते हैं कि जिसमें कुरान मजीद फुरकान हमीद के ख़िलाफ़ ना हो कोई अमल, जैसे दीनी मदारस, कुरान और हदीस दीनी किताब का छपवाना, ये बिदत सैया है। मिसाल हर इस काम को बिदत सैया, हर ये बिदत हसना है। बिदत सैया उसको कहते हैं कि जो कुरान सुन्नत के ख़िलाफ़ हो, कुरान और सुन्नत के ख़िलाफ़ हो, या उसको खुराफ़ सुन्नत को मिटाने वाली हो, जैसे गैर अरबी में खुतबा पढ़ना जुमे का, जो आजकल हमारे वेस्टर्न कंट्री में थोड़ा सा ये आम हो गया है और उसको लोग अप्रिशिएट करते हैं, नऊज़ बिल्ला सुमान उज़ला गलत, क्योंकि वो आज के नए जो टाई सूट वाले मुफ्ती टीवी पे आते हैं ना, वो कहते हैं जब तुमको समझ में नहीं आएगी कोई बात तो वाह, जब कुरान तुमको समझ में नहीं आएगा तो फिर अरबी पढ़ने का क्या मसला। तो नऊज़ बिल्ला अस्तग़फ़िरुल्लाह उनका ज़हन ये बनता बदबख्तों का कि अगर कुरान को भी इंग्लिश में पढ़ा जाए या उर्दू में पढ़ा जाए ताकि पीछे मुक्तदी जो है ना सुने और समझें, यानी खुतबे को इंग्लिश में पढ़ें ताकि खुतबे का मकसद क्या होता है कि वो समझें कि क्या पढ़ा जा रहा है नऊज़ बिल्ला। ये एक लॉजिक है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है उसको मिटाने वाली, ये बिदत को सैया बिदत सैया कहेंगे हम इसको, यानी खुतबा पढ़ना। ठीक है, इसमें भी तीन किस्में हैं बिदत हसना की, बिदत मुबाहा, बिदत मुस्तहब और बिदत वाजिबा। बिदत मुबाहा जिसको कहते हैं, मुबाहा के जो नए काम को कहते हैं कि जो शरीयत में मना ना हो और नेकी की नीयत के बगैर किया जाए, जैसे फजर की नमाज के बाद मुसाफा की करते हैं, ठीक है ना, और लजीज और अच्छे खानों का डिशों का इस्तेमाल जो करते हैं, अच्छे बड़े बड़े घरों में रहते हैं, हालांकि उस ज़माने में नहीं थे ना सरकार के सल्लल्लाहु ज़माने में 3 मंजिला 6 मंजिला महल बना के, तो इसको हम बिदत मुबाहा कहेंगे। और बिदत मुस्तहबा हर उस नए काम को कहते हैं जो शरीयत में मना ना हो नेकी और सवाब की नीयत से किया जाए, मसलन नमाज तरावी की जमात के साथ अदा करना, दीनी मदारस कायम करना, महफिल मिलाद, 11वीं शरीफ 12वीं शरीफ, जुलूस अल्लाह, ये सारे बिदअत मुस्तहबा में आते हैं। और बिदअत वाजिबा हर उस नए काम को कहते हैं जो शरीयत में मना ना हो और इसको छोड़ने से दीन में हर्ज वाक़े हो, मसलन
قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے علم اور صرف نحو حاصل کرنا اور قرآن پاک پر اعراب لگانا یہ بدعت واجبہ کہلاتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی مثالیں دے رہا ہوں وقت کے حساب سے، بنائے تو بڑی تفصیلیں اس کی، اگر اس کا ایک ایک حصے کو تفصیل کر جائے تو جو صاحب علم سیکھنے والے ہیں، ورنہ تو بہت سے لوگ کہیں گے یہ تو بڑی خشک بات ہے واقعی، لیکن جو ہے صاحب علم سیکھنے والے ہیں ان کے لیے بہت اچھی چیز ہوتی ہے کہ آدمی دو گھنٹے تین گھنٹے کم سے کم اس پہ لگائے اور باقاعدہ مسلسل پانچ دن اس پہ لگتے جائیں تو ذہن بالکل پکا ہو جاتا ہے اس پورے عقیدے پر کہ جو فتنہ پھیلا رہے ہیں لوگ۔ اس لیے کہ اتنا آسان نہیں ہے سیکھنا، لا علمی کی وجہ سے عام آدمی جاہل ہوتا ہے بیچارہ، وہ سمجھ لیتا ہے بدعت کو، شرک وہ بیچارہ وہ کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ غوث پاک کی گیارہویں ہم کیا کرتے تھے، مجھے میں آپ کو مثال دیتا ہوں، دیگوں کو دیگے بناتے تھے، اب دیکھیں بناتے نہیں ڈر کے مارے، تو میں کیا کہوں اس کو، ارے یار جب سرکار غوث پاک خود گیارہویں میں ہزاروں دیگے پکا رہے ہیں، حالانکہ جب بات تو گیارہویں بھی نہیں تھی، پھر یہ عمل ہم نے جاری رکھا اور گیارہ لوگوں کو کھانا کھلانا تو نبی کی سنت ہے اور حضور کی کیا، اللہ اتنا خوش ہوتا ہے لوگوں کو کھانا کھلانے والے پر کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو لوگوں کا پیٹ بھرتا ہے اللہ اس کو زندگی بھر اس کی نسلوں کو بھوکا نہیں رکھتا۔ تو اس عمل کے تحت ہم کرتے ہیں، اگر بیچ میں ہم نے اس کو گیارہویں کا نام دے دیا کھانے میں، اگر پچاس دے کے پکا کے گیارہویں کا نام دے دیا تو ہم پچاس دے کے کیا بتوں کو نعوذ باللہ پھینک کے مارتے ہیں یا کسی مزار کے زمین کے اندر دفن کر دیتے ہیں؟ ارے بھائی خالی پیٹ اللہ کی مخلوق کو کھلاتے ہیں، ہزاروں لوگ کھاتے ہیں اور تم نے آ کر اس کو شرک و بدعت کر کے بدبختوں تم نے وہ عمل کو رکوا دیا، لوگ بھی ایسی باتوں میں آگے اور کرنی چھوڑ، نہیں نہیں یار نہیں کرنا، ورنہ میں یہ بتا رہا ہوں میں اپنے زمانے میں آج سے 40 سال پہلے میں خود بھی اس کا مجد ہوں، میں اس کا بہترین والنٹیئر ہوں کہ میں اپنی گلی کے پانچ حلقے اہل سنت کا، ہمارا پانچ بلاک سمجھ لیجئے جس کے اندر 17 گلیاں تھیں، 17 گلیوں میں ہم انچارج تھے اہل سنت کے، ہم 17 گلیوں سے باقاعدہ مخیر حضرات سے مسجدوں کی کمیٹیوں سے ملتے تھے تو وہ ہمیں کوئی 500 دیتا تھا 300 دیتا تھا، اس زمانے میں 3000 یا 4000 کا لنگر تقریباً ہم کمپٹیشن ہوتی تھی کہ سامنے گلی والا 100 دیگ بنا رہا ہے تو ہم پلان کرتے رات کو کہ یار ہماری تو 99-98 ہو گئی، 3 کمرے کی کیا کریں، چلو بھاگ دوڑ، رات بھر بھاگ دوڑ، ہماری عزت کی بات ہے، ہم تو دوستوں کر لیے محبت، یہ وہ نہیں تھی، دکھاوا نہیں تھا، ایک محبت تھی حضور غوث پاک کے نام پر کہ لوگ ہمارے کھائیں، حلیم بنانا ساری رات، پھر اور کچھ بنانا، یہ اس سے کوئی عمل سے نعوذ باللہ یہ نہیں تھا کہ کوئی دکھاوا تھا یا کچھ بھی نہیں تھا، آج محرم میں بھی تم بناتے ہو کسی کا کوئی دکھاوا نعوذ باللہ نہیں ہوتا، ایک محبت سے ساری رات جاگتا ہے، حسنین کریمین اہل بیت کی محبت میں پکاتا ہے، بہر تو اس میں جو خرافات کرتے ہیں میں اس کا قائل نہیں ہوں، لیکن اگر وہ قرآن مجید نعت شریف پڑھ کر محفل کر کر جو کیا جائے، واللہ اس کا تو اجر تم کیا جانو، اس کا اجر تو خیر اللہ اس کا رسول دیتا ہے، ہم کچھ نہیں بول سکتے اس معاملے میں، خیر یہ تو اہل سنت اور صاحب دل جانتا ہے اور کرنا چاہیے، لیکن انہوں نے حرکتیں کر کے اس بدعت کیا کہ آپ دیکھیں کراچی جیسے شہر میں، میں تو خود بتا رہا ہوں، آج دے رہا ہوں آپ خود دیکھیں، آپ خود میں کتنے اس روم کے اندر لوگ بیٹھے ہیں جن کے دادا ماں باپ اتنی بہترین گیارہویں کرتے تھے، آج وہ خالی ہیں، بھول ہی گئے حضور غوث پاک کی نیاز کرنے کو، ارے ورنہ تو ہر مہینے کرتے تھے، بخیر الحمدللہ اب ختم قادر شریف کا رواج دوبارہ رائج ہوا ہے اور گھر گھر ہوا ہے، تو یہ پیغام سرکار غوث پاک کا تو رہے گا، یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، ارے پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، سب کہہ دو محبت سے، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے۔ اللہ اکبر، کیا فرمایا اعلی حضرت نے ان بدبختوں کے لیے، اللہ اکبر، حرز جان ذکر شفاعت کی دیے، نار سے بچنے کی صورت کی دیے،
اور دشمن احمد پہ شدت کیجئے. یہ غیرت مندوں کا معاملہ ہے. وہ کوئی سنی غیرت مند ہے وہی سنی ہے, جو غیرت مند نہیں وہ سنی میں مانتا ہی نہیں. کسی بے غیرت کا کام ہی نہیں ہے اہل سنت والجماعت میں. انشاءاللہ چاہے وہ عالم ہو, چاہے وہ عام عاشق ہو, چاہے حضور کا چھوٹا بھی غلام ہو, غیرت ہے حضور کے نام پر تو وہی ہمارا مسلک کا پائندہ ہے, وہی ہمارا امام ہے. ہم اس کے پیچھے ہیں. جس کو غیرت نہیں اس سے ہمارا کوئی واسطہ نہیں. چاہے نا کتنی کتابیں پڑھ پڑھ کے سنائے, کتنے جلوسوں میں جائے, کتنے لوگ ہوں, کتنی مخلوق ہو اس کے ساتھ, کتنے مدارس ہوں, کتنا ہی اس نے علم کا کام کیا ہو, اگر اس میں رسول اللہ کی غیرت نہیں, خدا کی قسم اس سے ہمارا واسطہ ہونا نہیں چاہیے. کہ آج عہد کرو اور یہ سوچو آئندہ دنوں کے اندر کس طرح عاشقان غلام رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو توڑا جا رہا ہے, پلاننگ کر کے ان کو بتایا جا رہا ہے کہ ان کے دل سے رسول اللہ کی محبت نکال دو, تو یہ پھر اسلام اسلام نہیں رہے گا. یہ ایک منصوبہ بندی چل رہی ہے میرے دوستو کہ دشمن احمد پہ شدت کیجئے, ملحدوں کی کیا مروت کیجئے, اور شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, شرک ٹھہرے جس میں تعظیم حبیب, ارے اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے, اس برے مذہب پہ لعنت کیجئے. آؤ میرے امام نے اپنا عقیدہ بیان کر دیا, میں نے تو جو پیش کرنا تھا شرک و بدعت کا آپ کے سامنے بتا دیا, لیکن میرے امام تو دو شعر کے اندر ہمیں تمہیں سمجھا دیتے ہیں. کاش کہ تیرے سمجھ میں میرے امام کی بات آ جائے تو پھر تو کبھی گمراہ ہو ہی نہیں سکتا. کہ بیٹھتے اٹھتے حضور پاک سے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, بیٹھتے اٹھتے حضور پاک سے التجا و استعانت کیجئے, ملحدوں کی کیا مروت کیجئے, تو غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل, غیظ میں جل جائے بے دینوں کے دل. یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے, یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے, یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے, تو غوث اعظم آپ سے فریاد ہے. سارا معاملہ میرے امام نے سمجھا دیا. ارے فریاد رسول اللہ سے بھی کرو, سر فریاد اللہ والوں سے بھی کرو, سر فریاد شہنشاہ بغداد سے بھی کرو. تمہارا بیڑا پار ہے, وہ محقق ہے, وہ مجدد ہے, وہ عالموں کا عالم ہے, وہ مفتیوں کا مفتی ہے. ارے اس کو دین کی سمجھ تھی, اس کو فقہ کی سمجھ تھی, اس کے پاس کون سا ایسا علم ہے جو اس کو اللہ نے عطا نہیں کیا. اپنے وقت کا کامل ولی فرما رہا ہے سنت کے ساتھ, جس کو مدینے و پاک اور مدینے پاک اور مکہ کے علماؤں نے, عرب و عجم کے علماؤں نے سند دے دی کہ کمال کا عالم ہے, ایسی عربی بولتا ہے فصیح و بلاغت کے ساتھ کہ ہم عرب بھی حیران ہیں. ارے اس عالم کی بات کہہ رہا ہوں کہ اس نے چند شعروں کے اندر کلام میں ہمیں اپنے عقیدے پر پابند کر دیا کہ تو کہاں گھوم رہا ہے شرک و بدعت کے اندر, کہاں پریشان ہے. میرے دوستوں تجھے مدد لینی ہے کہ غوث اعظم آپ سے فریاد ہے,
जिंदा फिर ये पाक मिल्लत कीजिए, आमीन। जिंदा फिर ये पाक मिल्लत कीजिए, और जो ना भूला हम याद उसकी अपनी आदत कीजिए, याद उसकी अपनी आदत की। आखिर के अंदर मैं आपको बिदअत हसना, हालांकि मेरे कात बाबुल एहतसाम बिल किताब वल सुन्ना, मैंने आपको उसके हवाले में बेशुमार मिश्कात शरीफ के रेफरेंस में आपको बेशुमार मुहदिसों का भी आपको बताया, इसकी किस्में बताई, बिदत सैया की दो किस्में भी मैंने आपको शायद बताएँ कि बिदत मकरूहा, बिदत हराम। बिदत मकरूहा हर उस नए काम को कहते हैं जिससे कोई सुन्नत छूट जाए, जैसे मसाजिद की फखरिया जेब व जीनत करना, फखरिया। बिदत हराम उस नए काम को कहते हैं जिससे कोई वाजिब छूट जाए, जैसे जहरिया और कदरिया ये फ़िरके ईजाद हुए ना, कि ये जी फ़िरके जो हैं इन्होंने नए नए किस्म के नौज़ुबिल्लाह हरकत की, जबरिया, ये भी एक तफसील है। तो शायद किसी के जहन में ख्याल पैदा हो कि बिदत की जितनी किस्में हमने बयान की हैं जाली और खुद साख्ता हैं, उनका खुद से सबूत नहीं है। तो ये मैंने मिरकात का हवाला दिया है बाबुल एहतसाम बिल किताब वल सुन्ना, जिसमें मुल्ला अली खाली रहमत रिज़वान अरबों के बहुत बड़े इमाम, अरबों के इमाम हैं, बहुत बड़े, बहुत ज़बरदस्त, अल्लाहु अकबर। आप भी फरमाते हैं कल बिदत हुआ वाजिबतुल कतालम नहू व तदवीन उसूल फ़िका, कि बिदत या तो वाजिब है जैसे इल्म नहू का सीखना, इल्म फ़िका का जमा करना, या हराम है जैसे जैसे जिबरिया फ़िरका या मुस्तहिब है जैसे मुसाफिर खानों और मदारिस को कायम करना, वो हर अच्छी बात जो पहले ज़माने में नहीं थी जैसे तरावीह की जमात पर पढ़ना बिदत मकरूहा है, जैसे मसाजिद की फ़खरिया ज़ैब व तैनब करना, ज़ैब और ज़ीनत करना, ये बिदत जायज़ है। जैसे सुबह की नमाज के बाद मुसाफा अपने घरों में या बाज़ारों में या होटलों में या शादियों में उमदा उमदा खानों और लजीज शरबत का बनाना नए किस्म के। मेरे दोस्तों, बिदत हसना के चंद दलाइल मुख्तसर वक्त में, मेरे पास 10 मिनट ही हैं, काफ़ी वक्त हो गया, तो हमारे 10 मिनट तो खैर उसमें ख़राब हो गए थे बिलक्स की प्रॉब्लम में। अल्लाह जल जल मजदुल करीम अपने किताब कुरान मजीद फुरक़ान हबीब में इरशाद फरमाता है, वरहुबानियत तदाउहा मा कतबना अलैहिम इल्ला बिगौ रिदवानुल्लाह। फिर आगे फरमाया, फातैनल्लज़ीना आमनू मिनहुम अजरहुम। तर्जुमा, यानी ईसाइयों ने रहबानियत को ईजाद किया, हालांकि उन्होंने उनको ऐसा हुक्म नहीं दिया, उन्होंने सिर्फ रज़ा इलाही खातिर ऐसा किया, तो हमने उनको इसका अजर दिया। जो रहबानियत होती है उसको तारीख दुनिया होने को कहते हैं, यानी उस ज़माने में बनी इसराइल के ज़माने में, ईसाई के ज़माने में दुनिया से दूर होकर इबादत किया करते थे, यानी दुनिया से बिल्कुल अलहदा हो जाओ और अपनी इबादत में झोपड़ी में जंगल में। तो बड़ा काबिल कदर आबिद, जो आप मिसालें और हदीसें सुनते रहते हैं कि आबिद जाहिद लोग बिल्कुल बिल्कुल उसकी मिसल थे, तो वो उनको अजर अल्लाह ने दिया, अल्लाह ने फरमाया। तो ये अच्छी बिदत कही गई उस ज़माने में, बल्कि इसको अजर भी दिया और तारीफ भी की। हुज़रत पुनूर सईद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ये मिश्कात शरीफ में है बाबुल इल्म में, जिसका तर्जुमा पेश कर रहा हूँ, तफसील हदीस है अरबी के मतन को छोड़कर, जो कोई इस्लाम में अच्छा तरीका राज करे उसको भी सवाब मिलेगा और इस पर अमर किए जाने का भी, और उसके सवाब से कुछ कम नहीं पाएगा। जो कोई इस्लाम में बुरा तरीका राइज करेगा तो उसको उसका भी गुनाह मिलेगा और उस पर अमल किए जाने का भी, और उनके गुनाहों में कुछ कमी नहीं होगी। दोनों सूरतें बता दी गई। इस हदीस की रोशनी में गौर कीजिए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इस्लाम के में अच्छे तरीके राइज करने की तरगीब दी, इस पर अजर सवाब की खुशखबरी भी सुनाई। अगर आप के बाद अगर हर चीज़ बिदत है तो फिर इस पर सवाब कैसा? मालूम हुआ कि इस्लाम में अच्छी बिदअतें जायज़ और बाईस बरकत हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
मिरकात शरीफ में बाबुल एहतसाम के माराउल मुमिनुन हसन फी फहुआ इंद अल्लाह हसन, यानी जिस काम को मुसलमान अच्छा जाने वो अल्लाह के नज़दीक अच्छा है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है, यानी मालूम हुआ कि जिस काम को मुसलमान बाईस सवाब जाने वो अल्लाह के यहाँ भी बाईस सवाब है, जिस काम को मुसलमान अफजल व बेहतर जाने समझें अल्लाह के नज़दीक वो बेहतर अफजल है। ज़ाहिर है कि मुसलमानों ने हुब्बे खुदा और रसूल खुदा से की मोहब्बत में सारा काम जो आजकल किए हैं ज़रूर किए हैं। हम गरीब मिलाद नबी ग्यारहवीं शरीफ अल्लाह की रज़ा और अल्लाह के कलाम पढ़े जाते हैं, ईसा सवाब की महफिलें, दीगर जितने महाफिल हैं और जितने जो हमारे मामलात हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह की रज़ा ही के लिए हैं। वरना सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का तरावी में अपने दौरे खिलाफत में सबको जमा करके जमात के साथ पढ़ने का हुक्म कि नामतुल बिदअति हाज़िही मिश्कात शरीफ में है, बाबुल क़याम शहर रमज़ान, यानी बड़ी अच्छी बिदअत साहबा ने की उस ज़माने में। सब ने कहा कि सैयदना उमर फारूक ने तो ये बहुत प्यारी बिदअत की, हज़रत अली ने फरमाया क्या बात है हज़रत उमर फारूक की, क्या अमल शुरू किया। तो इस रवायत से रोज़ रोशन की तरह वाजह है कि इस्लाम में अच्छी बिदअतें भी होती हैं और हर बिदअत बुरी नहीं होती, और यह भी मालूम हुआ कि अच्छी बिदअत बाईस बरकत और कार सवाब है। एक आखिरी रवायत भी मैं आपके सामने पेश करूँ इस दलाइल में कि सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला उन्होंने हज़रत ज़ैद बिन साबित को कुरान पाक जमा करने का हुक्म दिया, तो उन्होंने फरमाया कैफ़ तफ़अलून शैय़ अलम यफ़अलुहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आप वो काम क्यों करते हैं जो आका सलाम ने नहीं किया। हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया क़ाला हुवा खैर, ये काम अच्छा है। बुखारी की जिल्द में है ये हदीस पाक, जमील कुरान बाब में मौजूद है। इस रवायत से अगर आप देखें तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला के हुक्म फरमाने पर हज़रत ज़ैद बिन साबित ने अर्ज़ किया कि कुरान पाक का जमा करना बिदअत है क्योंकि नबी अलैहि सलाम ने ऐसा नहीं किया। इसका हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने जो जवाब दिया वो नहायत ही काबिल गौर, आप समझें कि बेशक बिदअत तो है, बिदअत तो है मगर अच्छी बिदअत है। आजकल इसी कुरान पाक को जो हुजूर अलैहि सलाम ने जमा किया सब मुखालिफिन भी पढ़ते हैं, अपनी आँखों को नूर की आँखें चूमते भी हैं और आप हम मुहद्दिसीन बयान भी करते हैं उनके, और ये बिदअत उनको नज़र नहीं आती। मेरे दोस्तों अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हकीकत आशनाई नसीब फरमाए। हज़रत इस्माइल हकी लिखते हैं एक जगह पर तो मुझे याद आ रही एक बात कि जमीमात दाऊद अमाउल मारिफुन मालम तस्लु शरिया, कि यानी वो जिस काम को जिनको उलमा तफ़सीर रूहुल बयान में है चौथी जिल्द मेरा ख्याल, कि वो काम यानी वो सब काम जिनको उलमा व आरफीन ने निकाला है और जिनके अमर की शरीयत ने तशरी नहीं है, तशरी नहीं है उसकी, वो बिदअत नहीं है बल्कि अलबत्ता बिदअत वो काम है जो शरीयतन सुन्नत के ख़िलाफ़ हो, अगर ख़िलाफ़ ना हो तो अच्छे हैं। इमाम ग़ज़ाली अलैहि रहमतुल इज़ान ने भी अहयाल उलूम में पढ़े सफ़ा नंबर 200-250 के दरमियान में 240 या 230 या 225 के में है कि ये कहना कि ये बात बिदअत है कि सहाबा कराम के दौर में नहीं थी सही नहीं है, क्योंकि कल मुबाहा सहाबा कराम ने से मनकूल नहीं है, जितनी कुल मुबाहा जितनी हैं वो सब के सब मनकूल नहीं है सहाबा से। बिदअत वो है जो सुन्नत के ख़िलाफ़ हो और जिसकी शरीयत में मानियत हो उसको बिदअत कहना सही नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन उन उलमा इकराम की और जो हमने आज गुफ्तगू की अल्लाह उसको समझने की तौफीक अता फरमाए। यकीन तौर पर ये तिशना गुफ्तगू थी, मुझे खुद लगा कि बहुत रेफरेंसेस के बहुत हवाले हैं, इतना आसानी से आदमी मुतमईन नहीं होता, लेकिन मैंने कोशिश की आपको हतुल इम्कान कि कुछ कुरान से कुरान पाक से कोई हदीस से हदीस पाक से कुछ रवायतों से कुछ औलिया कराम के मनकुल से उनके इरशादात से और कुछ तजर्बे करके भी आपको मैंने आपके सामने पेश किया है खुला कि ये जो हकीकत क्या है शिर्क व बिदअत की। वरना अपने मसलक की बात करता तो मैं इंशाल्लाह रमज़ान मुबारक में मेरा इरादा है अगर हसन भाई भी बनाएं प्रोग्राम तो ये अरेंज करें तो फिर मुझे बताएं कि सब रूम वालों से मशावरत करके तो फिर हम कोई हफ्ते में दो दिन एक दिन ले लें तो वो एक दिन तो पूरा हमारा इंशाल्लाह तआला अकायद पर होगा, फिर दूसरे बयान आप दूसरी जगह होंगे। सैटरडे के अलावा दो दिन कोई भी मुझे दे दें, सैटरडे के अलावा दो दिन कोई भी ऐसे दे दें जिसमें एक दिन सिर्फ अकायद के ऊपर इंशाल्लाह तआला 40-50 या 30 दिन में जितने हो सकेंगे 40 या 50 मौजू जितने भी हो सके मेरी कोशिश तो होगी
ये जितने अकायद के ऊपर मुकम्मल मुकम्मल एक कोर्स है, इतना आसान नहीं है कि हम लोग कहते हैं कि एक तकरीर में समझ जाएंगे। यार ये तो बात नहीं, लोग आठ आठ साल नौ नौ साल लगा कर भी नहीं समझते। मैं सच्ची बात बता रहा हूँ आपको, आठ आठ नौ नौ साल लगा कर भी नहीं समझते। यानी समझ तो जाते हैं खुद, मैं खुद तालिबे इल्म हूँ, तिफ़िल मकतब हूँ, जहल आदमी हूँ, जाहिल आदमी हूँ, सच्ची बात बताऊँ। लेकिन मैं भी अगर नौ साल लगा उलमाओं की जूतियाँ साफ की, लेकिन मैं भी यकीन करें किसी को डिफाइन नहीं कर सकता, हर आदमी डिफाइन नहीं कर सकता। ये आप किसे, ये तो अल्लाह की तरफ से आता है। कितने मुझे बताइए आप, कितने मुफ्तियान और कितने उलमा किराम अहले सुन्नत से निकलते हैं? हमारे मदरसे, मेरा अपना मदरसा चुना, मेरे अपने मदरसे से अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हर साल तीन या दो या तीन मुफ्ती और एक हदीस के यहाँ से कोर्स में से निकलता था, उसूल हदीस में, ए बाकी जो है अपने दरस निज़ामी से फारिग तहसील थे वो कम से कम आठ या सात, छः सात, और हाफिज़ हुफाज बेशुमार। तो ये सब मिला के 30-35 अगर एक छोटे से इलाके के मदरसे में, तो आप अंदाज़ा कीजिए पूरी दुनिया है, पूरे पाकिस्तान के अंदर यार हज़ारों लाखों में तो होंगे ना। अरे चलो 20,000 तो गिन लो, ज़्यादा ना गिनो तो 20,000 आलिम कहाँ हैं यार? चार नज़र आते हैं, पाँच आपको वही नज़र चेहरे नज़र आते हैं। तो मकसद ये है कि अल्लाह जो फहम देता है ना, वो एक साल में भी दे देता है किसी को, उसको समझ में आ जाता है, वो डिफाइन कर देता है बात। तो आपको भी इल्म है, ऐसा नहीं कि आप आलिम नहीं है, माशाल्लाह आपको इल्म है, सुनते हो सुनते हो आप, अरे आपने तो इतनी किताबें पढ़ी हैं। लेकिन सिर्फ बात यह कि अंदर आपके डिफाइन करने की वो सलाहियत नहीं है। वरना एक बंदा किताब पढ़ता है ना, हुज़ूर गौसे आज़म और ये बड़े बुजुर्ग जो गुजरे हैं, वो एक एक दफ़ा पढ़ लेते थे। आला हज़रत देखे ना, आला हज़रत कमाल था ना, सिर्फ एक बार किताब पढ़ते थे, वो सफ़ा नंबर भी बताते थे कि किस सफ़े पर क्या मामला थे, कैसी कैसी हदीस की किताबें आपने पढ़ी, हज़ारों की तादाद में आपने किताबें पढ़ी हैं सरकार आला हज़रत ने, और उनको याद रहती थी। तो ये फहम अल्लाह की तरफ से होता है। ये नहीं कहना चाहिए कि जनाब ये आलिम है यार ये तो जानता नहीं, नऊज़ बिल्लाह, जानता ज़रूर है लेकिन वो डिफाइन की क्वालिटी नहीं है। हर डॉक्टर देखो कामयाब नहीं होता शहर के अंदर, वरना हर आदमी के बाद डॉक्टर पर रश ही रश हो, बेचारा वो भी MBBS करा हुआ है दुनिया का डॉक्टर, सेम पढ़ाई दोनों की एक है, लेकिन उसके पास रश है, उसके पास नहीं। वजह यह कि फहम, मरीज़ के फहम को जान गया और उसका इलाज करता है, वो कामयाब है। बहुत सा बेचारा वो दवाई देता है, लेकिन वो एडिंग और फार्मूला उसको नहीं आता मरीज़ को सही करने का। बहरतुल अल्लाह ताला, ये मैंने बताने का मकसद ये था कि अल्लाह ताला हमें दीन सीखने की समझ में तौफीक अता फरमाए। और भी मेरे उलमाए किराम आते हैं, मुझे खुशी है, मैं वेलकम करता हूँ शान रज़ा तुम्हें, अल्लाह तुम्हें तौफीक दे, तुम हमारे रूम में आते हो और मैं तुम्हारे लिए दुआ करता हूँ, ख़ास आया करो यार, तुम जिस तरह के तालिब इल्म हो, बल्कि अब तो तुम उस्ताद बनने वाले हो, तुम्हें चार साल तो हो गए मेरे ख्याल है, मुझे तो एक साल पहले याद था कि तुम मिरकात जब शुरू की थी तुमने, तो अब तो काफ़ी हद तक तुम हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब आओ और रूम में थोड़ी खिदमत करो और उनको थोड़ा सख्त करो, ऑनर साहब को थोड़ा जगाओ और ये काम हम शुरू करो। रमज़ान में थोड़ा वक्त दे दो, एक दो दिन आप भी थोड़ा सा हवाले रेफरेंस में इनको भी अकायद पर कोई किसी इनके लिए भी पूरा मैं आपसे मशवरा दे रहा हूँ आपको बड़ी मोहब्बत से। मेरे पास तो वक्त नहीं, मुसीबत ही है कि मेरे पास यहाँ मस्जिद मदारिस के इतने मामले हैं कि पिछले दिनों अल्हम्दुलिल्लाह मैं पूरा 15 दिन रूम में आया नहीं कि इतना मसरूफ़ था कि बता नहीं सकता। कि बड़ी शख्सियतें आई थी, हज़रत अल्लामा मुज़फ़्फ़र अली शाह साहब थे हमारे साथ यहाँ, उन्होंने 3-4 दिन हमें यहाँ दिए। हज़रत गौसे आज़म के सज्जादा नशीन बगदाद से आए थे, उनके साथ 4-5 दिन में रहा, कल ही फारिग हुआ हूँ। बल्कि आज फिर एक संडे के दिन एक और आखिरी उनका प्रोग्राम है, फिर बगदाद से रवाना हो जाएंगे। इतनी बड़ी बड़ी हस्तियाँ थी यहाँ, तो उनमें हम थोड़े से मसरूफ़ थे दीनी मामले में, तो नहीं मिलता टाइम। लेकिन आपसे मेरी इल्तिमास है, मैं दे रहा हूँ आपको रूम की तरफ से, मैं रूम के रेफरेंस से समझ रहा हूँ, समझ लीजिए मेरा ही रूम है। तो मैं आपको कह रहा हूँ कि आप भी हफ्ते में 2 दिन तो कम से कम ऐसे निकालें जिसमें कम से कम आप एक इनको पूरा पैकेज बनाएं, एक ऐसा पैकेज बना दें पूरा, किसी भी सिलसिले का अकीदे का पैकेज हो तो उसके अंदर ये चीज़, ताकि ये लोग आते रहें और उनको कड़ियों के साथ हर चीज़ मिलती जाए, कड़ियों के साथ। इंशाअल्लाह ताला मुझे उम्मीद है इनमें से कोई एक भी सीख गया ना तो शान रज़ा तेरी मेरी बख्शिश हो जाएगी, ये मैं गारंटी दे रहा हूँ। तू दे ना दे, लेकिन मैं तुम्हें गारंटी दे रहा हूँ, अगर इनमें से कोई एक शख्स भी सही मानों में समझ गया ना, अपनी बख्शिश का सामान हो जाएगा, यही अपने हाथ पकड़ के जन्नत में ले जाएगा कि हज़रत ये इन्होंने मुझे सिखाया था तो आज मैं इस कदर बामल हुआ। अल्लाह ताला मुझे और आपको, इस रूम को, मैं जितने लोग आते हैं सबको दीन सीखने की तौफीक अता फरमाए। खुसूसी तौर पर दुआ कीजिए जो बीमार हैं, रमज़ान मुबारक आ रहा है, बहारें आ रही हैं, अय है, इंशाअल्लाह फिर रमज़ान की बातें हुआ करेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह देखें आप रमज़ान की कदर करें। कुछ बातें मैं रमज़ान के हवाले से अपना ज़रूरी समझता हूँ, आप सब आलिम हो, लेकिन एक
आपको सिर्फ गुजरते गुजरते सरियां जिक्र करता चलूँ, कुछ चीज़ें ऐसी रमज़ान मुबारक में जो हम लापरवाह होते हैं, बड़ी लापरवाही करते हैं, बल्कि साहिब इल्म भी कर जाते हैं। तो कोशिश कीजिए, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुस्लिम बुखारी सब में हदीस है, बड़ी मशहूर है, कि अकाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, पहले दिन रमज़ान मुबारक में अल्लाह 70,000 गुनाहगारों को दोजख से आज़ाद करता है। तादाद आगे पीछे हो सकती है, मैं एक जो उस हदीस का रेफरेंस कर रहा हूँ जो सही में शुमार होती है, तो 70,000 एक दिन। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन आखिरी दिन पूरे रमज़ान में जितने जितने गुनाहगारों को दोजख से आज़ाद करता है ना, आखिरी रमज़ान के अंदर इफ्तार के वक्त सब की बख्शिश और मगफरत कर देता है। तो ये इतना प्यारा महीना आ रहा है जिसको शहरुल्लाह, ये अल्लाह का महीना है, ये अल्लाह का प्यारा महीना रमज़ान मुबारक है। और कमाल तो ये है कि पूरे महीनों में जितने इस्लामी महीने हदीसों में तो आए हैं, लेकिन वाहिद रमज़ान मुबारक है, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहि अल-क़ुरआन, ये रमज़ान का महीना कुरान में जिक्र हुआ। तो इसकी बरकत समझ लीजिए कि रम्ज आज़ादी, आज़ादी जन्नत जहन्नम से आज़ादी, आग से बचना। तो आग का मकसद ये है कि आग को जलाना जलाना, गुनाहों को जलाने वाला महीना आ रहा है। तो इसमें आप हर टाइट हो जाइए, हिम्मत की बात है, ये ना छोड़िए, बस अल्लाह हिदायत देगा, अल्लाह तो देगा ही हिदायत। तेरी हिम्मत, हिम्मत किस लिए पैदा की अल्लाह ने? अरे बगल अल्लाह, लोग बंदे मुझे कहते हैं यार अल्लाह नमाज़ पढ़ो भाई, क्यों नहीं आ रहा जमात में, दुआ कीजिए अल्लाह हिदायत दे। अरे अल्लाह तो हिदायत देने के लिए, अल्लाह ने हिम्मत ही पैदा इसलिए की कि तू हिम्मत कर। अभी मैं तुझे तो बता दूँ तुझे मैं कि तेरी फ़्लाइट हो, यकीन जानिए फ़्लाइट हो कराची के अंदर, हसन भाई को मैं पकड़ता हूँ, चलें हसन भाई की फ़्लाइट हो उम्रे की, ज़रा गौर से सुनिएगा, या कहीं और टूर पर तुर्की पर जा रहे हैं ये लोग, टर्किश में जा रहे हो, फ्लाइट हो, हंगामा हो रहा, कितने हंगामे होते हैं कराची के अंदर सब जानते हैं, निकलने का चांस नहीं है, लेकिन हसन भाई हों, शकील भाई हों, आसिफ भाई हों, तालिब भाई हों, कोई भी भाई हों, वो कहीं ना कहीं जुगाड़ करके, हिम्मत करके, कहीं ना कहीं कोने से एयरपोर्ट पहुंचने की कोशिश करेंगे कि नहीं करेंगे, कैसे जान पे खतरा डाल के, नहीं भाई वो तो टिकट फ्लाइट निकल जाएगी तो बड़ा मसला होगा, फिर तो मुझे टिकट का मसला हो जाएगा, ऐसी कोशिश करते हैं। यही कोशिश है कि रमज़ान में हिम्मत करो कि नहीं यार, नियत कर ली अब तो करना, इस रमज़ान मुबारक को पाना है इंशाल्लाह ताला। और कोशिश कीजिए, जो खासकर मेरे सिगरेट पीने वाले, पान खाने वाले लोग हैं ना, उनसे भी मैं इल्तमास करता हूँ, हालाँकि हमारे मुल्क में नहीं है यहाँ पर कोई ऐसा मामला पान खाने का, लेकिन गुटखे की बड़ी वबा है तुम्हारे मुल्कों में, बड़ी वबा है। तो ये मैंने को कल मसला पूछा था, इंटरनेट पे ही था मैं, तो एक जगह किसी ने मसले पूछे थे एक वेबसाइट पे, तो वो मैं शेयर कर रहा हूँ कि उसने सवाल ऐसा अजीब सा किया, उसने कहा देखो भाई मेरे बाप भी ऐसे करते थे, मेरे दादा भी ऐसे करते थे, एक जान वाली बात थी, उसने कहा हजरत मेरे बाप भी ये करता था, मेरा दादा भी ये करता था, उनको देख के मैं भी ये करता हूँ। बोले क्या? बोले भाई हम सहरी करते हैं 15 मिनट पहले, आदत है हमारी, 5 मिनट पहले वो गुटखा खाते हैं, गुटखा उठता खाते हैं, तो मैंने कितनी देर खाता है? बोले कम से कम 3 दिन तो मज़े लेने पड़ते हैं, 3-4 मिनट तो गुटखा खाने में मज़े आते हैं। अच्छा, मैंने कहा फिर क्या होता? फिर हम कुल्ली करने जाते हैं तो रजू कर लेते हैं, रोज़ा ख़त्म हो जाता है। तो मैंने कहा देख बात सुन, अजान को मत देख कि तू अजान का इंतज़ार करता है कि अजान की आवाज़ आए, वक्त को देख, वक्त मुकय्यद है, अगर वो वक्त से पहले और वक्त के बाद तू गया तो समझ रहा गुटखा चल रहा है इससे रोज़ा नहीं टूटेगा, तो तेरा रोज़ा रखना बेकार है। इतनी मेहनत कर रहा पूरा दिन, भूखा प्यासा रख रहा है, अल्लाह को इस तरह रोज़े की ज़रूरत नहीं है। तो गौर से सुन ले, अगर तुझे इतना ही शौक है पान खाने का शहरी के अंदर और ज़रूरी है, तो 15 मिनट पहले कर ही काम, ताकि 5 मिनट तो खूब मज़े ले लेके पान खा, जो खाना माना, फिर कुल्ली करो, कुल्ली के 5 मिनट बाद भी देख कि उसके असरात तेरे मुंह में तो नहीं है, अगर वो खुशबू तंबाकू की तेरे हलक के अंदर चली गई तो भी तेरा रोज़ा खतरे में है, ये सोच ले। यही सिगरेट पानी पीने वालों का मसला है, तो मुझे उसने जो मिसाल दी ना, तो बस क्या कहूँ, अल्लाह ताला बोले बोले सही साहब क्या बात कर रहे हैं, हमारे वाले साहब भी ऐसे करते थे यार, 5 मिनट पहले अम्मा हमारी यही डांटती हैं, तेरे बाप पे गया और उसकी अम्मा डांटती है उसके बाप पे गया, यार ये क्या, अगर नस्ल दर नस्ल से गलत काम चले आ रहे हैं तो क्या हम इसी पीढ़ी पर करते रहेंगे? हम दीन नहीं सीखेंगे, हम इल्म नहीं होगा कि इतना कीमती हम रोज़ा रख रहे हैं यार, सारे काम कर रहे हैं, हम यूँ जा रहे हैं और ये आखिरी वक्त में रोज़े में और इफ्तार के वक्त लड़ते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इफ्तार के वक्त बंदा मुस्तजाबुद दावात बन जाता है,
अल्लाह उसकी हर दुआ को कबूल करता है। अल्लाह फरिश्तों से कहता है कि इस वक्त इसने भूखा प्यासा रहा है सिर्फ मेरी वजह से, हालांकि उसको पता है मैं राजिक हूँ, ये क्यों भूखा प्यासा रहा है कि इसने मेरे राजिक होने को माना है कि अल्लाह मेरे पास तूने सब कुछ दिया है लेकिन मैंने आज छोड़ दिया है सबको, इसलिए कि तू राजिक है, तूने आज मुझे हुक्म दिया है कि रोज़ा रखूँ, भूखा रहूँ, प्यासा रहूँ तेरी रजा के लिए, तो मैं आज मगरिब तक भूखा रहा हूँ। अब मैं तेरे हाथ से हाथ उठाता हूँ, उस 5-10 मिनट तुम हाथ उठा लोगे, जो दुआ करोगे अल्लाह दुआ कबूल करेगा। उस वक्त समोसों के लिए मत लड़ो, उस वक्त कबाब के लिए मत लड़ो, उसके लिए चटनी के लिए मत लड़ो, उसके लिए नहीं लड़ो, यहाँ बैठ जा, यहाँ खा ले, यहाँ खा ले, यहाँ दही बड़े, ये इन चीज़ों से बचो, ये शैतान सबको वसवसे डालता है। हमारे घरों में हमारी औरतें बेचारी लगी होती हैं पकौड़े पकाने में, तुम्हारे अरे भाई छोड़ दो, आधा घंटा पहले बना लो, मसल्ले पर आ जाओ, बल्कि दस्तरखान पर आ जाओ और हाथ उठा लो 10 मिनट पहले। खुदा की कसम तुम्हारी दुआ तुम अपने लिए ना करो यार, कम से कम हमारे लिए कर लो यार। अल्लाहु अकबर, बस यही दुआ है तुमसे, सबके लिए दुआ करो उस दिन, उस 30 दिन के अंदर अल्लाह ताला तुम्हें और मुझे बख्श दे, अल्लाह ताला बस बख्शिश की दुआ करो। बड़ा बर्बाद हुआ जिसने बख्शिश की दुआ रमज़ान में नहीं की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आमीन कहा है सुन लेना आप, और हज़रत जिब्रील ने दुआ मांगी है। बस इस पर मैं इख्तिफा करता हूँ, वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम हज़रात मोहब्बत के साथ मेरे साथ दुआ में शामिल लीजिए, अल्लाह ताला रमज़ान की बरकत अता फरमाए, हमारे रूम पर खूबसूरत बरकत अता फरमाए। ए अल्लाह, इन सीखने सिखाने के जो मराहिल में हम जा रहे हैं, ए अल्लाह हमें इस कोशिश में कामयाब होने की तौफीक अता फरमा, हमें तालिब इल्मों की खिदमत की तौफीक अता फरमा, जो इल्म सीखते हैं ना उनकी मजबूरियों को ज़रूर समझने की तौफीक अता फरमा। ये बहुत बड़ा काम है, ना कि हम दूसरे कामों में पैसा खर्च करें, हम हज़ारों पैसा खर्च करते हैं मेरे को पता है, मैं जानता हूँ, लेकिन हम ऐसे सही काम में पैसा खर्च करें जहाँ से इल्म और आलिम निकले, वो आलिम की नस्ल दर नस्ल निकलेगी। मैंने अभी हदीस सुनाई थी तुम्हें मिशकात की, तो नस्ल दर नस्ल निकलेगी, उसका सवाब तुम्हें मिलता रहेगा। कोशिश कीजिए जहाँ इल्म सीखने वाले लोगों उनकी खिदमत कीजिए, अगर आपके माल है किताबों से कीजिए, उसको कुछ और इखलाकिया से ईद आ रही है उसको कपड़ों की खिदमत में कीजिए, उसको अच्छी चीज़ दीजिए, ताकि अगर वो उनके पास कंप्यूटर का कोई मसला है वो भी करके कहीं से कर दीजिए। अल्लाह तुम्हारा को इसकी बहुत बड़ी जजा देगा। आखिर दावा अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वसल्लल्लाहु तआला। दुआ कीजिए अल्लाह ताला हमारे एक एडमिट हैं उनके है, उनकी एक जो है वाइफ की बहन बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत कुल्ली अता फरमाए, हमारे हसन भाई के तमाम घर वालों को सेहत कुल्ली अता फरमाए, बेशुमार गैब से रोज़ी अता फरमाए। रूम में जितने आने वाले उलमा इकराम और जितने प्यार रखने वाले मोहब्बत रखने वाले मदीना साड़ी जान तालिबे भाई और जो मुझे याद है जिनके नाम फराज भाई, अल्लाह सब को जिनके नाम नहीं ले सका उनके भी अल्लाह ताला बेड़े पार फरमा दे, अल्लाह उन पर भी खुसूसी करम फरमा दे। आसिफ कादरी के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके भी अल्लाह ताला आसिफ कादरी को भी अल्लाह रब्बुल आलमीन खैर व आफियत अता फरमाए। अल्लाह ताला अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाह के असरात को दूर फरमाए, अल्लाह आसिफ कादरी साहब के असरात को दूर फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको सेहत कुल्ली तमाम शैतान के शर से महफूज फरमाए। अल्लाह ताला बस हमें कुरान मजीद पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, जिस घर में कुरान मजीद पढ़ा जाता है मजाल नहीं है कोई असरात कोई शैतान कोई बद वहाँ से गुजर चके, गुजरना तो महाल की बात है, उसको साए से भी दूर से भागता है वो शैतान मलऊन और उसके जितने जिन्नात बल्लियात हैं। दोस्तों बस कुरान मजीद की तिलावत रमज़ान में करते रहना, बल्लियात भाग जाएंगे। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ جزاک اللہ خیرا و احسن الجزاء جزاک اللہ خیرا۔ دعا کیجئے اللہ تعالی ہمارے سید صاحب کے علم میں عمل میں عمر میں برکتیں عطا فرمائے، اللہ تعالی ان کا سایہ ہمارے سروں پہ تابیر خواہی مظاہر فرمائے، اللہ رب العزت ان کی اور تمام علماء اہل سنت کو درازی عمر بالخیر عطا فرمائے، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین علیہ الصلاۃ والتسلیم۔ اور ہمارے آخر قادری بھائی کو بھی اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، نظر بد سے بچائے، حاسدوں کے حسد سے بچائے، شریروں کے شر سے بچائے، ہر طرح کے
जो है ज़ाहिरी फातरी बीमारी से बचाए, अल्लाह ताला इनको शाद आबाद रखे, इनको खुशियाँ अता फरमाए, इनके तमाम मसाइल को परेशानियों को दूर फरमाए, और हर इस्लामी बहन के घर में या उनको कुछ जो भी परेशानी है या बीमारी है, अल्लाह ताला सब की खैर फरमाए, सब पर करम फरमाए, सब पर रहम फरमाए, सब पर फजल फरमाए, और सबके सबके अल्लाह ताला मुझको नाजार पर भी रहम फरमाए। आमीन तुम्मा आमीन। बिजार नबी अमीन आलिम अपनी मामूलत पूरे कर लेते हैं, हमारा दूध पाक का खत्म करते हैं, 313 मरतबा दूध पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह, उसके बाद इंशाअल्लाह का सिलसिला होगा।